Friends, before concluding this session with formal vote of thanks, I would like to request CA Pankaj Murarka to come on the stage and say few words on Capital Market. Pankaj sir. Good afternoon, friends. Good morning, friends. I was supposed to be a backup speaker. I was called last night at 9:30 that in case some speakers are not, there was some change in schedule or something. So I was told that I should be here to be a backup speaker. Now that Pankaj has done a wonderful session, ek to isko chhodna mat jab tak ki kuch do char stock ke tip nahi de. Pakad lena isko bahar. Mera request organizer se gateway band kar do. Theek hai. Agar apne aap ko, if he is the best fund manager. Then the CA community should benefit. I am a member of the institute, so I am a rank holder chartered accountant from 97 batch. I am talking on the institute platform. I used to be part of WIRC at some point of time in 95-96. But I have been not been participating in the institute activity, so I am talking today on the institute platform after almost a gap of 20-22 years. So all the CAs, my request is, gate band kar do, isko bolo, nahi bol sakte to yahi baithe raho. Theek hai na? अपने आप बोलेगा कहाँ जाएगा. हाँ, सो देन यू शुड रिलेट टू इट. सो पंकज हैज गिवन अ वेरी नाइस दिस थिंग पर्सपेक्टिव टू ऑल ऑफ अस. नाउ दैट आई एम हियर, लेट मी जस्ट शेयर वन और टू पर्सपेक्टिव फ्रॉम माय ओन एक्सपीरियंस. आई फर्मली बिलीव फ्रेंड्स, एज चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, यू नो, वी कैन डू फार फार बेटर इन द वर्ल्ड ऑफ इन्वेस्टिंग देन ऑल सीएज हैव डन. We CAs are grossly underrated, and that is I am saying from my own personal experience. I worked with some point of time in my career. I worked with Merrill Lynch. I used to run a very large fund, run large team. I was also I set up one of the leading AMC in India for one of the leading bank, Axis Bank. I set up Axis AMC. I was the CIO for Axis AMC for 9 years. I have run large investment teams, and I have had teams in which I have had CAs, MBAs, IITians, and all of that. And more often than not, I've found CAs have done a wonderful job. Just that they need some bit more perspective, and probably not the right forum, but probably at some point of time I should talk to some of the council members, relevant people. CAs need a bit more toning or gearing, but I think CAs as a fraternity, we can do far for better job or superior job when it comes to investing, because the core conceptual clarity which a CA has when it comes to analyzing businesses, understanding businesses, nuances of businesses, I have found it to be far superior to than people coming from other academic streams. And then it's left to all that usko din mein 15 ghante kaam karne ki aadat pad gayi hai, because jab tak night nahi maroge CA nahi hoga. To wo sikha deta hai hame wo. I think by the time you are out as a finished product, na, नाइट मारने की आदत हमें हो जाती है. ऑडिट पे भी नाइट मारते हैं, एग्जाम में भी नाइट मारते हैं. तो बाय द टाइम यू आर आउट ऑफ इट, वो 15 घंटे कैसे काम करना हमें सेल्फ इनिशिएटिव. आई थिंक सी एस कुड बी द बेस्ट इन्वेस्टर्स, एंड दे कैन डू वंडरफुल इन द वर्ल्ड ऑफ इन्वेस्टिंग. अनफॉर्चुनेटली दैट इज नॉट हैपेंड. आई होप, आई विश दैट ऑल ऑफ अस रियलाइज दैट एंड मेक द बेस्ट यूज ऑफ द काइंड ऑफ ट्रेनिंग एंड नॉलेज वी गेट देयर. हैविंग सेड दैट, पंकज हैज ऑलरेडी गिवन ऑल ऑफ द पर्सपेक्टिव. मे बी आई कैन शेयर वन और टू पर्सपेक्टिव विद यू ऑल. यू नो, देयर इज अ पंकज ने चाइना के बारे में बहुत कुछ बताया, एंड हाउ इंडिया इज सुपीरियर टू चाइना. So let's start from there. There is a Chinese proverb which says that you give a man fish to eat for a day, and you teach him fishing, he'll eat for his life. So stock tip Pankaj se lena hai, hai na?
पर वो तो क्या है, फिर वो एक साल में दो साल में खत्म हो जाएगी वो टेप, फिर उसको दो साल बाद हम फिर बुलाएंगे, ठीक है ना? तो एवरी टू ईयर्स को बुलाते रहेंगे. बट मोर इम्पॉर्टेंट इज हाउ डू वी लर्न फिशिंग, यू नो. सो आई विल गिव यू माई ओन पर्सनल स्टोरी. आई क्वालिफाइड इन 97. 1997 वॉज अ टाइम देन देर वॉज अ एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस. सो कैपिटल मार्केट्स अक्रॉस एशिया वर वेरी बैड. इंडिया को तो बहुत कम लोग जानते थे, इंडिया कैपिटल मार्केट्स ये वो एंड ऑल ऑफ दैट. एंड एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस वॉज अ क्राइसिस वेर देर यूज टू बी दिस ट्रेडिशनल इकोनॉमीज विच वर कॉल्ड एशियन टाइगर्स, विच वर कोरिया, थाईलैंड, टू एन एक्सटेंट मलेशिया. एंड ऑल ऑफ दिस कंट्रीज वेर एक्सपेक्टेड, और द फियर वॉज दिस कंट्रीज विल गो बैंकरप्ट. So all the Western capital that had come to Asia was going away from Asia. So all the Europeans were taking their money back. And as a result, these Asian countries, India ki to us samay ginti bhi nahi thi, Asian countries, these countries had very sharp currency depreciation. Anywhere between 10% to 30%, you know, across Thailand, Korea, Malaysia, Taiwan. Capital markets were in a very bad state. And May 97, that's when I cleared and started my career. So obviously, it was a difficult time to start with in capital market, but somehow I managed, I did what I did. But the point I was trying to make was, so 1997 was a time. Yeah, 74% of HDFC Bank is owned by foreigners. So when we as customers do business with them, they make money. But the money they make or the profit they make, 74% of those profits goes to foreigners. If we don't trust HDFC Bank, don't keep your money with them, don't keep your assets, custody of your assets with them. But if we trust them, if we think it's a great organization, why not? Country gets a period of 20-30 years, when that country goes through that cycle, it transitions from either a low income economy or a society to a middle income or a large income, something like that. Industrialization happened first in Europe in 60s, then it happened in US. Last 20 years were about China, and the next 20 or 25 years is about India because of whatever is happening all around the world. And probably 20-25 years out, India will become a middle income economy or a middle income society because of a large population base. So my only suggestion, advice, request is probably we have a great future ahead for capital markets and for India. And as chartered accountants, probably I firmly believe all chartered accountants are best skilled to take the most benefit of that, not only for themselves, but for their clients as well. So my sincere request to you all is to take this message to all your clients, and I wish you all best for investing. I think I'll pause here because as it is, I've intruded into the session. So without taking too much of time, I'll pause here. Yeah, thank you. Thanks a lot, friend. Thank you, really. Thank you so much that at least you have tried to be here. Thank you. Thank you, sir. It's my privilege and proud when we have the national conference on the capital market, and that too in the capital hub of India. And when we got the chance to propose a hearty vote of thanks to the one of the leading fund manager, Sir Pankaj Tibrewal ji,
So before we propose our hearty vote of thanks, first I would like to thank Chairman of Committee, Capital Market and Investors Protection, C. Anuj Goyal ji, in his absence here. Vice Chairman Umesh Sharma ji, CSM Durvagesh Kabra ji, WIC Chairman Sri Murtuja Kachwala, and all the RCMs and office bearers. Now it's a time to propose our hearty vote of thanks. So I would like to say कि कर्म भूमि की दुनिया में श्रम तो सभी को करना है, भगवान तो सिर्फ लकीरें देता है, रंग तो हम ही को भरना है. सो टुडे अवर फर्स्ट स्पीकर इन स्टार्टिंग ओपनिंग रिमार्क्स ही सेड द वर्ल्ड इज फुल ऑफ अनसर्टेनिटी, मार्केट इज फुल ऑफ अनसर्टेनिटी, बट आई वुड से बिकॉज ऑफ दिस अनसर्टेनिटी इंस्टेड ऑफ गिविंग द लेक्चर यस टुमोरो टुडे ही बींग हियर and he fill up the gap, right? So thank you very much, sir, for filling the colors in our capital market and our national conference first day. Thank you very much for being with us and sparing your valuable time. We'll give him a big round of applause. Thank you, sir. So now we'll break for tea for 5 minutes. We'll reassemble very quickly. हेलो, गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, वेलकम यू बैक आफ्टर ए स्मॉल ट्री ब्रेक. विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट मी फर्स्ट वेलकम आवर टुडे गेस्ट स्पीकर सी आशीष चतुर्मोथा सर. सर वेलकम एंड सर वी आर ऑल्सो वेरी मच थैंकफुल टू यू. डिस्पाइट ऑफ योर सो मच बिजी स्केड्यूल यू ब्रिंग टू टाइम एंड ग्रेस द ओकेजन. फ्रेंड्स लेट मी फर्स्ट रिक्वेस्ट सीए अर्पित काबरा सर रीजनल काउंसिल मेंबर फॉर वेलकम टू आवर टुडे स्पीकर बाय वे ऑफ फ्लावर बुके. आई ऑल्सो रिक्वेस्ट फॉर अवेज मेरा सर काइंडली ज्वाइन टू अर्पित भाई. Friends, this session is very important and also interesting because we are going to learn how to increase our portfolio. As a name suggests, finding a long-term bite from a combination of technical and fundamental research. For this, we have a very perfect or acclaimed speaker, Ashish sir. Without wasting time, because we already running short of time, I request Akhilesh bhai kindly introduce our today's speaker. Hello, good afternoon, everybody. Thank you. It's my pleasure to introduce Ashish sir. I am also a great fan, always watch him on television every morning on various channels. Earlier we have already learned how to create wealth, but as our earlier speaker said, balancing is important. And थोड़ा wealth creation हो जाए तो थोड़ा दिन का भी सोचेंगे, थोड़ा trading भी कर लेते हैं, थोड़ा positional trading भी कर लेते हैं. So we are from that fraternity. Let me introduce CA Ashish Chaturmota. He is a director and head research advisory at JM Financials Private Limited. Secondary market expert with over 16 years of experience in providing sound advice to clients. Core strength is to identify and generate stock ideas based on solid derivatives. Technical as well as fundamental analysis. Have received several awards and maintain strong media presence. Have generated number of ideas on equity and derivative market, generating phenomenal returns over the years, even every day, based on long-term technical and fundamental analysis. Strong ability to identify strong trends in different asset classes and conducting inter-market analysis also. Key recognitions I can say, regular appearance on various news channels, business channels like CNBC, TV18, Awaaz, etc., ET Now. Received Centrum Excellence Award in 2020 for outstanding contribution to business.
recognized as one of the best derivative analysts by Economic Times in 2014, received India's best market analyst equity in 2011 award from Zee Business, nominated as a three consecutive years as a best technical analysis category in Zee Business Financial Market Conclave, and received Performance Excellence Award as a best performer and research in sales in 2009 in Anand Rathi Securities. So I welcome Ashish sir, and the dais is yours, and please enlighten us with the what we can say different strategies can be used by everybody. Thank you, sir. Can you hear me? Okay. Good morning, everyone. So, good morning, ladies and gentlemen, and a very warm welcome to all of you on this National Conference on Capital Markets. I'm extremely overwhelmed and delighted to have this, opportunity to address such an distinguished audience. I'm grateful to all the committee members and organizers for conducting this wonderful event. I would also like to breathe with utmost respect the dignitaries stated on the dais. So today, I've given this opportunity to speak on creating wealth using long-term fundamentals and technicals. So I'll give you a brief perspective, and then we can start with how I want to go about this aspect. So as my experience, I started my career as a technical and derivatives analyst in 2006, and 2006 to 2012 was a era when I was completely focusing on so I was focusing on completely technicals and derivatives, and in this journey 2006 to 2012-13 I learned a lot of things that, using technicals, derivatives, it can create momentum, you can make some short-term returns, leverage returns, and all those stuff. But creating long-term wealth, using these two combinations is not sufficient. It's not sufficient. Because ultimately, for wealth creation, we need to understand how the company's long-term prospects are there. Whether the company is into a strong sectoral tailwind, whether the management is good enough or not, whether there is a earning potential, which we are going to see, whether there is a strong return on equity, return on capital employed parameters. And this journey was little transitory in nature. So, just to give you a perspective, in 2012-13, I started attending a lot of this analyst meet. A lot of people used to say, Taj mein khana achha milta hai ke Ashish, we are seeing you attending the fundamental conferences, understanding the business dynamics, and that's how I started 2012-13, because it's a little tricky. You don't see a lot of people using technicals switching to long-term fundamentals, and for that we have to understand a lot of the business dynamics. And since that journey I've started, it took a lot of time, it took a lot of energy, it took a lot of efforts to create that long-term combination. And that's how, finally, eventually in 2016, somewhere I could have said confidently that this is the right metric to create wealth, to understand the winners and to ride these winners for a longer period of time and to exit losers at a right time. And we'll come to know on this session going forward, how do we do that? Before we start, I would like to show some of this. Okay, I think it's not working here. Okay, yeah. Is it connected there? No. Okay. No, it's visible. Okay. So let's see this video. Okay.
Okay. So how many stocks do you own in your portfolio? It's very important. And what kind of stocks do you own in your portfolio? Okay. So a lot of these stocks are Suzlon, DHFL, Yes Bank. Okay. And our focus is on these names. Whereas consistent compounders, you can call them, PI Industries, you know, ICICI Bank, HDFC Bank, everyone knows it, so nobody wants to own them. That's a challenge. Because everyone knows them, nobody wants to own them. Kyunki humko chahiye to kuch extra chahiye, varna maja kya hai, right? With this thesis, when we start, and that's a first step to say that I'm not entering into a wealth creation journey. And that's why a lot of people, when you meet them and ask their experience, except this COVID period, if you ask their 15, 20 years experience in stock market, they are not very happy. The reason is, they say, "Are market na sirf aapke, hum logo ko upar ke log kuch le lete hain, aur hum logo ko down the line sab kuch faltu stock pehna dete hain," right? This is a typical thought process which we have in our market. But is that the reality? The reality is, these players are always there. Because they are expensive, because they are quoting at 1000 rupees, and this guy is quoting at 20 rupees, we want to own this 20 rupee stock. And then we blame Mr. Market for not creating wealth. If that is the case, then why so many people in the market, and it's not just restricted to Mumbai, you go to different places of the country and you will be surprised, people have created amazing amount of wealth because they are owning good quality stock. It is this experience which says that what kind of stock you want to own in your portfolio. Yeah. So before, you know, going into the discussion, I just want to give a standard disclaimer. This entire discussion, I'm going to use a lot of examples, obviously old examples, to give this concept, how does it work. So it's for educational purpose, no specific recommendation for buy and sell. So this is what my thought process is. This is how I have, in the 17 years of my experience, started developing, the investment thesis. It's combining fundamental analysis with technical analysis, smart money and psychology. Okay, four different aspects. When you look into fundamental analysis, there are n number of things. We'll go into detail, which is more quantitative as well as qualitative aspect of fundamental investing. From a quantitative aspect, I think a lot of our CA friends, they are aware of it. Balance sheet analysis, P&L analysis, ratio analysis, cash flow statement analysis. But the bigger strength lies into the qualitative aspect of investing. If you have heard any good big investor, they say that, okay, obviously we focus on the quantitative aspects. Because obviously without ROC, without ROE, without, you know, cash flow generations, you're not going to make money. But the bigger focus is always on the qualitative aspect of investing. Now, what do you call by qualitative investing? I will not try to make this as a boring presentation. Okay, so let's look into some practical example. So what is the difference between Duryodhan and Yudhishthir? What is the difference between Duryodhan and Yudhishthir? Both were skillful. Agreed? Both were skillful. In fact, in many aspects, Duryodhan, what we see, what we have heard, is more skillful than Yudhishthir. Okay, he made friends and he made sure that till the end he is going to continue his friendship at all cost. But where is the difference lies? Where does the difference lies? Huh? Patience. Okay, so now we'll step one step ahead. So Yudhishthir and team was driven by Shri Krishna. That's promoter. And Duryodhan, the promoter is Shakuni Mama. So jahan Shakuni Mama aa jayega, wahan skill set ki koi value nahi rahegi. And that's what the qualitative aspect. Qualitative aspect ko hum bahut
नॉर्मल वे में बोलते हैं कॉर्पोरेट गवर्नेंस. कॉर्पोरेट गवर्नेंस इट्स वेरी डिफिकल्ट टू डिफाइन कॉर्पोरेट गवर्नेंस. व्हाट इज कॉर्पोरेट गवर्नेंस इन इंडिया? टू रन बिजनेसेस यू हैव टू डू मेनी थिंग्स राइट, बट यू हैव टू अंडरस्टैंड द इंटेंट राइट. सो श्री कृष्णा यूज टू प्ले गॉड ऑफ लीला. He was also not like easy going simple steps. He also used to do lot of leela. But what is the difference between Shri Krishna's leela and Shakuni's mama, you know, steps? That's what we call, we have to understand the DNA, the intent of the promoter. And once you understand the intent of the promoter, you'll always restrict yourself to high quality companies. And that's what we say in stock market, you have to understand the promoter. And one of a very key investor, when you ask him, what do you look into company? And he says three things: promoter, promoter, and promoter. So that's the difference between promoter, that's the qualitative aspect, and the quantitative aspect, which we are going to discuss a little bit in detail. So this is fundamental analysis. Then we go into technical analysis part. So obviously technical analysis, a lot of people have confused even technical analysis with a very different thing. So let's say कि आपके हाथ में ब्रह्मास्त्र थमा दिया गया. ब्रह्मास्त्र का पर्पस क्या है? ब्रह्मास्त्र का पर्पस है कि जब आपसे कोई छोटा मोटा यू नो फाइटर लड़ने आ रहा है तो उस पर ब्रह्मास्त्र नहीं छोड़ते राइट. We used to see in our old mythologic, you know, events when we saw that all these, you know, Brahmastra was applied only when you have a very strong opponent. Abhi technical ko RSI, MACD, indicator, 20 day, 10 day moving average mein dal ke humne uska purpose bana diya hai aaj ka trade, kal ka trade, parso ka trade. Jabki wo Brahmastra hai. Wo main aapko dikhaunga kaise wo Brahmastra hai. उस ब्रह्मास्त्र से आप समझ सकते हो बहुत बड़े ट्रेंड्स कैसे इमर्ज हो रहे हैं. उसको छोड़ के टेक्निकल को इवेंट बना दिया कि जब भी 10 डे मूविंग एवरेज 20 डे को नीचे से ऊपर से काटे बाय सेल कर दो. आरएसआई 70 से 60 आ जाए सेट कर दो, 40 आ जाए बाय कर लो. इतना इजी होता पैसा बनाना, कैन यू इमेजिन? किसी की जरूरत ही नहीं पड़ती. एक सॉफ्टवेयर बनता, उसके अंदर सारे इंडिकेटर डालते, उसके अंदर बाय सेल डालते, 130 करोड़ लोग सिर्फ वही करते, किसी को कोई और काम करने की जरूरत ही नहीं है. तो ये हो गया है नया कॉन्सेप्ट, कोर्सेस कैसे बेचना, करेक्ट. दिस इज अ न्यू ट्रेंड विच इज इमर्जिंग. एंड जस्ट टू गिव यू अ डेटा पॉइंट, अभी मैं देख रहा था दुबई में कोई टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स ले रहा है, 8 उसको बॉडी बिल्डर साथ में चाहिए, यू नो, एंड ही इज चार्जिंग 8 लाख रुपीज फॉर टीचिंग वॉट, जो हम फ्री में सिखा देते हैं. पॉइंट ये है कि आप जितना आप किसी भी चीज को ग्लोरीफाई करते हो वो बड़ी दिखने लगती है, जरूरी नहीं है वो बहुत बड़ी हो. सो इट्स एग्जैक्टली हैपनिंग, यू नो, बॉलीवुड 10 ईयर्स बैक ग्लोरीफाइड, टूडे अभी किसी की भी मूवी ला लो, कंटेंट जब तक नहीं होगा आप थिएटर तक नहीं पहुंचा सकते. सो कंटेंट इज इंपॉर्टेंट. अब वो कंटेंट साउथ का हैदराबाद वाला लेके आए कि केरला से मूवी आए, कहीं से भी आए, कंटेंट इज द किंग. वैसे ही स्टॉक मार्केट में कंटेंट क्या है वो समझना जरूरी है. ग्लोरिफिकेशन पे आप चले जाओगे, किसी ने बोला हम आपको महीने का 4% बनाना सिखा देंगे, बॉस 4% अगर से वो बंदा सिखा सकता है तो उसको आपकी मेरी जरूरत नहीं है, उसको मुकेश भाई सीधे घर पे लेके जाएंगे और बोलेंगे ये रहे मेरे 10,000 करोड़ रुपया, इसको 4% से कंपाउंड करते रहो. एम आई राइट? तो उसके पीछे हम कैसे जा रहे हैं? उसके पीछे ये लोग क्यों नहीं जा रहे जिनको वेल्थ हमसे ज्यादा अच्छी समझती है? दे हैव अ प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड ऑफ क्रिएटिंग वेल्थ. सो दैट्स वेयर द चैलेंज इज, वी हैव टू अंडरस्टैंड इट्स नॉट इजी, इट्स जस्ट ग्लोरीफाइंग दीज थिंग्स. And this all events make it important ki we have to understand technical analysis is just not using for, obviously you can use it, wo uske by product hai, uska main product hai bade trend ko dikhana. That was the intent why Dow theory was eventually created in early 16 1700. Okay,
Now this is a smart money. Smart money is a very important thing. So smart money वो जिस जो stock को sector को influence करता है, doesn't mean operator, influence करता है, मतलब उसके पास पैसे की भी ताकत है और उसके पास business को समझने की भी ताकत है. अगर से उसके पास सिर्फ पैसे की ताकत है और business को समझने की ताकत नहीं है तो वो dumb money है. Although it can be a big money, but it could be a dumb money. 2008 when collapse happened, lot of institutions got failed, lot of ultra HNIs got bust out of the business. So agar se aap unke paison ki definition se dekhoge to they were smart money, but agar se aap unki understanding ke terms mein samjhoge to aap bologe wo bhi dumb money the. To smart money ke behavior, that is point number one. Second point is we look into everyday, ye falana investor ne ye stock khareed liya to humko khareedna hai. That's a very big mistake which we are doing. I'll use one example. One of the investor, let's say his portfolio was 20,000 crore. And if he is buying Yes Bank 100 crore rupiya ka, unke equity allocation ka wo 0.5% nahi hai. Par uske basis pe aapne apne equity allocation ka 25% Yes Bank mein dal diya. To wo smart money tha, hum dumb money hai. Humne ye nahi samjha ki boss uska 200 crore उसके लिए उसकी कैपिटल का 0.5% है. आपके लिए आपका 1 crore कुड बी योर एंटायर कैपिटल. सो ये सब कॉन्सेप्ट को समझे बिना अगर हम स्मार्ट मनी को फॉलो करते हैं तो यू कैन इट कैन बैकफायर. दैट्स द रीजन व्हाई आई सेड व्हाई यू हैव टू कंबाइन फंडामेंटल विद टेक्निकल विद स्मार्ट मनी सो दैट इट यील्ड्स अ प्रॉपर रिटर्न. एंड नाउ आई कम टू अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट व्हिच इज कॉल्ड ए साइकोलॉजी. ये साइकोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है. जब भी देर इज अ कंसेंसस, कंसेंसस की ये होने वाला है, बाजार उसको रिवर्स करेगा. कंसेंसस बहुत इंपॉर्टेंट है. मैंने अभी आपको एक लेटेस्ट एग्जांपल देता हूं साइकोलॉजी का, बिहेवियर एस्पेक्ट का. अभी 2 महीने पहले मैंने पूरे ऑटो बास्केट पे, ऑटो स्टॉक्स पे लॉन्ग रिकमेंडेशन दी, मारुति, आयशर, टीवीएस एंड एमएडएम. एंड सरप्राइजिंगली उस समय पे आपका क्रूड चल रहा था $125. क्रूड चल रहा था $125, मार्केट गिर रहा था 18,000 से. ऑलरेडी वी वेर एट 16,000-15,800 काइंड ऑफ ट्रेजेक्ट्री. लॉट ऑफ पीपल थॉट हाउ कैन यू गिव ऑटो स्टॉक जो पिछले 5 साल में नहीं चले, क्रूड $125 है और गोल्डमैन से कह रहा है कि क्रूड $380 हो जाएगा और मार्केट गिर रहा है तो ये तो कभी चले नहीं, तो और गिरेंगे. और उस लॉजिक पे काफी लोगों ने बिहेवियरली आपको बताने के बावजूद भी लॉट ऑफ पीपल नेवर बॉट ऑटो स्टॉक बिकॉज ऑफ दिस सिंपल थॉट कि ये अभी $125 पे ऑटो के चलने का कोई चांस नहीं है. आई शो यू हाउ आई आइडेंटिफाइड एंड फ्रॉम दैट द निफ्टी मस्ट हैव गिवन डिलीवर्ड मे बी 8-10% काइंड ऑफ रिटर्न. ऑटो स्टॉक्स हैव गिवन 28% रिटर्न. On an average, this basket has given 28% return. And why this has happened, I'm not going to tell you anything just as a data point. I'll show you how I got it, how I confirmed the trend, and I eventually entered the stock. So now, this is my style. Let's say if we are looking into fundamental analysis, first thing which we want to see is sector tailwind. Sector tailwind. Kya hota hai sector tailwind? Sunne mein achha lagta hai. Aap kabhi bhi ek खराब सेक्टर के अंदर में अच्छे प्रमोटर पे बैठ कर रहे हो, पैसा बनेगा क्या? नहीं बनेगा. टाटा स्टील वर्सेस टीसीएस 2008 से 2020 की हिस्ट्री जो भी लोग लॉन्ग टर्म में देखते हैं उनको याद होगा, टाटा स्टील 2008 में हाई बना था ₹1100 का, 2018 में उसका लो था ₹200. उस पीरियड में निफ्टी 6000 से 17,000 हो गई, 6,000 की निफ्टी 17,000 हो गई, टाटा स्टील 1100 से ₹200 हो गया. ओके? और सेम टाटा ग्रुप की कंपनी टीसीएस आपको इस पीरियड में 2.5 गुना रिटर्न बना के चले गए, 2.5 गुना. सो इसका मतलब है सिर्फ अच्छे प्रमोटर पे बेट करेंगे तो आप ये बोल सकते हो कि ये कंपनी में चोरी नहीं करेंगे, ये कंपनी को बेस्ट कोशिश है कि अच्छे से अच्छा जो इसके लिए करना जरूरी वो करेंगे. बट डजंट मीन कि वो सेक्टर आपको पैसा दे देगा. तो बहुत बार मैं देखता हूं कई लोग एयरपोर्ट पे जाते हैं
और जीएमआर के एयरपोर्ट्स देखते हैं और खुश हो जाते हैं कि जीएमआर इतने अच्छे एयरपोर्ट्स बना रहा है, सो लेट्स बाय जीएमआर। 5 साल से तो पैसा नहीं बना है, राइट? मुझे आज भी याद है जब सबसे पहले ये सी लिंक बना था तो जाके लोगों ने सब तुरंत एचसीसी खरीद लिया कि जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट बना रहे हैं शेयर प्राइस कितना अच्छा करेगा। डजंट मीन, तो जरूरी नहीं है कि जो अच्छा दिखता है उसमें बड़ा पैसा बने। सेम इज द केस यूनिटेक, एक बहुत बड़े अच्छे इन्वेस्टर थे, नाम नहीं लूंगा किसी का भी, उन्होंने बोला मैं दिल्ली गया और मैंने यूनिटेक की बिल्डिंग्स देखा और मैंने यूनिटेक का स्टॉक खरीद लिया, 100 रुपए का स्टॉक खत्म हो गया। सो पॉइंट ये है कि यस इट कुड बी अ बिगनिंग पॉइंट, इट कुड बी अ बिगनिंग पॉइंट कि हो सकता है बिजनेसेस अच्छे लग रहे हैं, हम इनको देखते हैं, बट उसके बाद आपको उसकी एनालिसिस करना बहुत जरूरी है, जिसपे हम अभी आते हैं। तो जस्ट टू गिव यू दिस पर्सपेक्टिव, सेक्टर टेलविंड, नाउ वी विल कम टू 3-4 थीम्स विच आई हैव आइडेंटिफाइड बिकॉज वी हैव टू कंप्लीट इट ऑन टाइम ऑल्सो। सो केस थीम विच इज कनेक्टेड ऑटोनोमस शेयर्ड एंड इलेक्ट्रिक व्हीकल, दिस इज अ मेगा ट्रेंड विच इज इमर्जिंग। वॉट इज इट थीम? सो इन अ सिंपल टर्म, लेट्स से दिस इज द कार which is eventually going to get converted into computer on wheels, right? ये car ना रह के आने वाले समय में computer on wheels कहलाने वाली, तो computer on wheels कहलाएगी, तो इसको computer on wheels मारुति या टाटा मोटर्स या आपका ऑटोमोबाइल प्लेयर नहीं करेंगे, इसको करेंगे टेक्नोलॉजी प्लेयर, जिसको हम कहते हैं ERP प्लेयर्स, जिसको हम कहते हैं ER&D प्लेयर्स, जो डिजाइन करेंगे, जो टेक्नोलॉजी का इनपुट देंगे। चाहे ऑटो सेक्टर 6-8% से ग्रो करे, पर ये सेगमेंट 20% के ऊपर ग्रो हो सकता है। क्यों? क्योंकि आप अभी जो डिजिटल का टेक्नोलॉजी का कंटेंट है गाड़ियों में वो सिर्फ 30% है, जो आज से 5 साल पहले 10% हुआ करता था वो 30% है, जो इवेंचुअली 50-60-70% होने वाला है। क्योंकि अभी कहां तक जाना है आपको? ड्राइवरलेस कार तक पहुंचना है, ड्राइवरलेस कार तक पहुंचना है, तो ये कोई ऑटोमोबाइल प्लेयर नहीं करने वाला, ये टेक्नोलॉजी कंपनीज करेगी। इस थीसिस पे मैंने 2016 में टाटा एलेक्सी 800 रुपए पे दिलाया था ये थीसिस पे कि ये गाड़ियां ये सेगमेंट अच्छा करेगा। तो इसको देखिए, इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में समझिए कि पहला आपने सेक्टर को समझा, आप कन्विंस हो गए कि आने वाला समय ऐसी टेक्नोलॉजी कंपनीज के है जो गाड़ियों को कंप्यूटर ऑन व्हील्स में कन्वर्ट करेगी। ऐसी कंपनियों में उस समय लिमिटेशन थी, उस समय टाटा एलेक्सी था, अभी और भी नाम है, बट लेट्स टेक वन एग्जांपल। टाटा एलेक्सी जो मैंने 800 रुपए पे दिलाया, तो मैं सेकंड चीज देखा कि बॉस ये तो ठीक है, बट हु इज द प्रमोटर, राइट? वी डिस्कस दिस, प्रमोटर इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड व्हेन यू गेट अ कन्विक्शन कि टाटा प्रमोटर है तो सोचने की कोई बात ही नहीं हो गई। तो आपने पहला सेक्टर टेलविंड समझा, सेकंड आपने प्रमोटर पे कॉल लिया और आपने बोला मैं एक बड़े सेक्टर की तेजी में हूं जहां पर पे अच्छा प्रमोटर है, मुझे इस स्टॉक पर ध्यान देना चाहिए। अब होता है नंबर, नंबर बेसिकली उस समय के शायद आपको इतने अच्छे समझ ना है, वहां पर पे हमारा एनालिसिस का पार्ट शुरू होता है, बट जनरली व्हेन वी वांट टू सी कंपनीज वी वांट टू सी हाई ROC विच इज हाई रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। क्यों? क्योंकि कोई भी धंधा जो आप करते हो, और ये मैं बहुत सरप्राइज हूं, प्लीज डोंट टेक मी अदरवाइज, आई मीट सो मेनी चार्टर्ड अकाउंटेंट माय फ्रेंड्स एंड आई फील सरप्राइज जब वो मुझे सामने से स्टॉक बताते हैं कि हमने ये XYZ स्टॉक खरीदा जिसके अंदर में रिटर्न ऑन इक्विटी नेगेटिव है, जिसमें ROC नेगेटिव है, जिसके अंदर कैश फ्लो जनरेशन नहीं। आप पूछते हो आपने क्यों खरीदा, बोला मुझे किसी फ्रेंड ने रिकमेंड किया। आप बिल्कुल आपके फ्रेंड के रिकमेंडेशन पे स्टॉक खरीद सकते हैं, बट बीइंग अ चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या आपको लगता है कि इतना डेटा पॉइंट देखना जरूरी है? क्या कंपनी 15% के ऊपर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बनाती है? कोई भी बिजनेस अगर से 8-9% के ब्याज पे काम कर रहा है और उसकी कॉस्ट ऑफ इक्विटी और कॉस्ट ऑफ ओवरऑल फंड 11% जा रहा है, तो क्या वो 11% से नीचे कुछ भी बनाएगा तो शेयर होल्डर के लिए वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं? पर हम जब स्टॉक लेते हैं तो हम ये देखना ही नहीं चाहते कि कंपनी की ROC क्या है। तो बेयर मिनिमम क्राइटेरिया है कि 15% के ऊपर की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कोई भी बिजनेस जिसको आप खरीद रहे हो वो बनाना चाहिए। तो स्ट्रॉन्ग प्रमोटर, स्ट्रॉन्ग सेक्टर टेलविंड एंड स्ट्रॉन्ग क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव नंबर्स विल गिव यू अ गुड आइडिया कि दिस इज द कंपनी विच इज गोइंग टू क्रिएट वेल्थ इन द
लॉन्ग टर्म. सो इस बेसिस पे जब टाटा एलेक्सी को 800 रुपए पे दिया, चार्ट आपको दिखाऊंगा, देन आई कम टू द सेकंड एस्पेक्ट विच इज टेक्निकल एनालिसिस. उसके बेसिस पे जब मैंने देखा कि ये चार्ट उतना ही प्रॉमिसिंग है जितना इसके फंडामेंटल बता रहे हैं, एंड दैट्स हाउ यू आइडेंटिफाई अ बाय. नाउ आई वाज लिसनिंग टू पंकज जी ऑन डे वन व्हेन यू आर रिकमेंडिंग अ स्टॉक, यू नेवर नो. ये सब गलत फहमी है कि ये स्टॉक मल्टी बैगर हो जाएगा, ये डे वन पे पता है. अगर से डे वन पे किसी भी इन्वेस्टर को ये पता है कि ये मल्टी बैगर होगा, क्या उसके पोर्टफोलियो में वो अकेला स्टॉक नहीं रहना चाहिए? क्योंकि किसी को पता नहीं है कि ये मल्टी बैगर होने वाला है, इसीलिए तो सब 10-10, 20-20, 25 स्टॉक लेके बैठे हैं. अगर से मुझे पता चल जाए कि एक ही स्टॉक मल्टी बैगर होने वाला है, व्हाट इज द पॉइंट ऑफ होल्डिंग मेनी स्टॉक्स? So at day one, no one knows this going to be a multi-bagger stock or not, because it will come with time. जब वो prove करता है अपने execution को, quarterly आपको number देखना पड़ता है. I recommended when I see a lot of people sell कि ये अभी बढ़ गया है, तीन गुना हो गया है, इसको बेच दो. And then when we are looking into numbers, I said इसमें बेचने जैसा कुछ है ही नहीं, ये तो continuous growth के phase में चल रहा है. And eventually I think day before yesterday's all-time high was around 10,500 rupees in the stock. And now I'll tell you that from that day to till date, how's the numbers panning out? Abhi mein last 8 quarter se company continuously 6% quarter on quarter growth de rahi hai. 8 quarter se continuously 6% quarter on quarter growth de rahi hai. Aur uski margins hai 33%. Ab aapko main iska comparison dikhata hu dusri companies ke samne. जैसे कि हम कहते हैं आईटी कंपनी, तो क्या माइंडट्री, परसिस्टेंट, एलटीआई, ऐसी कंपनियां क्या इनकी मार्जिन्स इतनी स्ट्रांग है? यू विल बी सरप्राइज्ड, ये लोग 20-22% की मार्जिन पे काम कर रहे हैं. टाटा एलेक्सी 33% की मार्जिन पे काम कर रहा था. तो दीज काइंड ऑफ पैरामीटर्स गिव यू कॉन्फिडेंस टू होल्ड अ क्वालिटेटिव स्टॉक, और आप अपने मल्टी बैगर से कभी भी बाहर नहीं आते हो, एंड दैट्स वेयर यू क्रिएट लॉट ऑफ वेल्थ इन टू द स्टॉक. सेकेंड थीम विच आई आइडेंटिफाइड इज अ स्पेशलिटी केमिकल थीम. स्पेशलिटी केमिकल थीम 2015 में व्हेन वी वर लिसनिंग लॉट ऑफ थिंग्स, वी रियलाइज्ड वन बिग थिंग दैट गवर्नमेंट वांट टू डू मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया. गवर्नमेंट इज वेरी फोकस्ड दैट वी शुड नॉट बी डिपेंडेंट ऑन अदर कंट्रीज फॉर अवर एग्रोकेमिकल, फॉर अवर स्पेशलिटी केमिकल, फॉर अवर फार्मा इंटरमीडिएट्स. यू नो इवन टूडे वी आर डिपेंडेंट ऑन चाइना फॉर ऑल अवर फार्मा इंटरमीडिएट्स, राइट? सो आप जिस कंट्री से सबसे ज्यादा परेशान हो उस पे आपकी सबसे ज्यादा फार्मा की नीड डिपेंडेंट है, तो आप वो कभी भी नहीं चाहोगे. दैट वाज अ बिग चेंज दैट वाज हैपनिंग. सो डेटा पॉइंट के टर्म में आप देखेंगे तो चाइना कंट्रोल्स क्लोज टू 36% ऑफ द स्पेशलिटी केमिकल मार्केट, 36%, और इंडिया का शेयर था 3%. तो इट्स अ नो ब्रेनर कि अगर से गवर्नमेंट का ये फोकस हो चुका है तो ये 3% 36 नहीं होगा, ये 6 भी हो गया तो सेक्टर आपका डबल होने वाला है, आपकी इंडस्ट्री का साइज डबल होने वाला है. और जब सेक्टर डबल होने वाला है तो जो अच्छी कंपनीज है वो डबल नहीं होगी, वो 3-4 times हो सकती है. एंड अब आपको एक सेक्टर मिल गया, दैट्स व्हाट आई कॉल्ड सेक्टर टेलविंड. जब आपको सेक्टर समझ में आ जाए उसके बाद आप उसकी कंपनीज में जाते हो और आप देखते हो कि ये कौन सी कंपनीज है जो स्पेशलिटी केमिकल के अंदर में बड़ा प्ले करना चाहती है. तो देन अगेन क्वेश्चन कम्स कि प्रमोटर क्वालिटी. तो प्रमोटर क्वालिटी में आप देखते हो कंपनीज जैसे कि SRF, नवीन फ्लोरीन, PI इंडस्ट्रीज, इन्होंने कंसिस्टेंटली ट्रैक रिकॉर्ड बनाया कि हम कंटिन्यूअसली इंडिया में स्पेशलिटी केमिकल पे काम कर रहे हैं और हमने काफी बड़ा केपेक्स किया. जैसे अभी का डेटा पॉइंट है तो SRF ने करीब करीब 7,500 crore का केपेक्स अपने बिजनेसेस में किया और उसमें से 3,500 crore का केपेक्स सिर्फ स्पेशलिटी केमिकल में. आज की डेट में पूरे सारे स्पेशलिटी केमिकल के प्लेयर्स का पुट टुगेदर डेटा देखूं तो ये साल 15,000 crore का केपेक्स सिर्फ स्पेशलिटी केमिकल कंपनीज ने किया है. व्हाट डज इट इंडिकेट? क्योंकि उनको ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री नजर आती है तभी कोई 15,000 crore रुपए का केपेक्स करेगा. एंड दिस केपेक्स इज डिफरेंट फ्रॉम 2008 केपेक्स. 2008 में क्या हुआ? जेपी एसोसिएट ने केपेक्स किया, GMR ने किया, IVRCL ने किया, पुंज लॉयड ने किया, बट ये सारे केपेक्स डेट ड्रिवन थे. उन्होंने हेवी डेट लिया, लीवरेज लिया और उसके बाद केपेक्स किया. कभी भी एक प्रूडेंट कंपनी जो है वो कभी भी हेवीली कैश
डेट पे ड्रिवन नहीं होगी। तो इन कंपनीज का अगर से आप प्रोफाइल देखोगे, एसआरएफ, नवीन फ्लोरिन जैसी कंपनी का, इनका 70% डेट, 70% केपेक्स इज थ्रू इंटरनल अक्रूवल। तो इंटरनल अक्रूवल क्या है? कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशंस, जिसकी इंपॉर्टेंस हम कम देखते हैं। हम जाके पीएनएल देखते हैं, हम देख लेते हैं प्रॉफिट हो कंपनी का, ईपीएस है, स्टॉक खरीद लो। हम बीइंग अ लर्नड पीपल, वी हैव टू आल्सो अंडरस्टैंड ये पीएनएल जो है ना, ये काफी अच्छी तरीके से मैनिपुलेट हो जाता है। आपने डेटर के पास माल बेच दिया और पूरा आपका पीएनएल में प्रॉफिट दिख रहा है, और पता चला साल भर बाद आपका 80% पैसा डेटर देने को तैयार नहीं है, तो क्या वो पीएनएल हमारे काम का है? तो आपको देखना है कि क्या ये पीएनएल कैश फ्लो में कन्वर्ट हो रहा है कि नहीं। तो मेरा प्रॉफिट अगर से 100 रुपया है, तो एटलीस्ट मैं 60 रुपीज कैश फ्लो में कन्वर्ट कर पा रहा हूं क्या? अगर से ये हो रहा है तो इसका मतलब है ये कंपनी कैश फ्लो जनरेट करने की मशीन है, और अगर से ये कैश फ्लो जनरेट कर रही है तो आने वाला केपेक्स ये कंपनी बड़ी आसानी से कर सकती है। ऐसी कंपनियों पे आप बेट करोगे तो आज उनका कंसोलिडेशन फेस जरूर हो सकता है, बट जैसे ही वो केपेक्स करेंगे आप पैसा बनाओगे। लोग सरप्राइज होते हैं, रिलायंस 2008 से 2014 तक कोई रिटर्न नहीं दिया, राइट? सबने बोला रे कैसे हो सकता है, रिलायंस मार्केट बॉटम आउट हो गया, मार्केट तेज हो गया, बट रिलायंस ने पैसा नहीं बना के दिया। बिना रिलायंस की तेजी तेजी नहीं मानते थे उस समय के लोगों से जब बात करो। तो ये कंसोलिडेशन फेस क्यों था? क्योंकि रिलायंस वॉज सिटिंग ऑन बिग कैश। रिलायंस बोल रहा था कि मुझे कुछ बड़ा काम करना है और उसके लिए मैंने कैश तो एक्यूमुलेट कर लिया, नाउ आई वॉन्ट टू डू अ बिग केपेक्स। वो किसी को नहीं मालूम था वो किस सेगमेंट में उतरने वाला है, और जब क्लैरिटी आई तब पता चला कि रिलायंस इज एंटरिंग बिग इनटू टेलीकॉम स्पेस। और उन्होंने जब बड़ा केपेक्स किया, उस दिन के बाद से स्टॉक का प्राइस 2.5 times हो गया, 2.5 times। तो चाहे बड़ी कंपनी हो चाहे मिड साइज कंपनी हो, सबसे इंपॉर्टेंट पीरियड है देखने का कि कंपनी अपने कैश को किस तरह से
1100 रुपए 2022 में, राइट, निफ्टी वहां से 6000 की 18000 हो गई। तो हम ये जो नीचे से बढ़ता है 300 से 1100, इसको वेल्थ मानते हैं। दिस इज नॉट वेल्थ। वेल्थ इज समथिंग विच विल कंटिन्यूस कंपाउंड ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। दिस इज जस्ट अ वोलेटिलिटी बिटवीन अ बिग रेंज। तो इसका मतलब क्या है कि मेटल हमेशा साइक्लिकल रहेंगे। तो इसका मतलब क्या, मेटल में इन्वेस्टमेंट करना है, करना है, पर उसकी साइकिल को समझना है। तो जस्ट टू गिव यू डेटा पॉइंट, व्हेन शुड यू बाय मेटल स्टॉक्स, व्हेन शुड यू बाय मेटल स्टॉक्स, हाई पी लो पी, हाई पी वाई, वैल्यूएशन कम रहता है। ओके, सो टू गिव यू दिस डेटा पॉइंट, 100 रुपीज स्टॉक, 2 रुपीज अर्निंग, 2 रुपीज ईपीएस, पी कम्स टू 50 पी मल्टीपल। हमको क्या लगता है, इतना हाई पी है, ये स्टॉक को नहीं खरीदना चाहिए, राइट। बट वी हैव टू अंडरस्टैंड, मेटल मूव्स इन अपोजिट डायरेक्शन। इसका मतलब है अर्निंग्स इतनी डिप्रेस्ड है, मेटल के प्राइसेस इतने कम है कि कंपनी को कोई रियलाइजेशन ही नहीं आ रहा है। उसको रियलाइजेशन नहीं आ रहा है तो उसकी ईपीएस बहुत कम आने वाली। इसका मतलब है बहुत सी कंपनीज बिजनेस से बाहर जाने वाली है, विच हैपेंड 4 ईयर बैक। लॉट ऑफ कंपनीज वेंट आउट ऑफ बिजनेस इन द मेटल स्पेस, नॉट टू, आई डोंट नीड टू टेक नेम, यू नो, लॉट ऑफ वेंट इन टू एनसीएलटी इंसॉल्वेंसी एंड इवेंचुअली बिगर प्लेयर टुक द शेयर एंड दे बॉट दीज कंपनीज। वो समय पे इन कंपनीज की अर्निंग कुछ भी नहीं थी, तो अर्निंग कम थी तो पीई मल्टीपल 50 का दिखता था, तो लोग इनको ये सोच के नहीं खरीदते कि हाई पीई मल्टीपल पे इनको छोड़ दो। दैट इज अ टाइम यू नीड टू बाय मेटल स्टॉक्स, दैट्स अ टाइम दे क्रिएट वेल्थ। एंड दैट हैपेंड एग्जैक्टली इन 2020 व्हेन टाटा स्टील वाज अवेलेबल एट 250-300 रुपीज, व्हेन हिंडाल्को वाज अवेलेबल एट 80-90 रुपीज। और आज की सिचुएशन क्या है, मेटल स्टॉक्स आर ट्रेडिंग एट 4 पीई मल्टीपल, विच मीन्स आप क्या सोचोगे, लो पी मल्टीपल है, वी नीड टू बाय, बिकॉज इतना कम ई मल्टीपल है और पी मल्टीपल तो बढ़ने वाला है। बट मेटल में ऐसा नहीं होता है। मेटल में लो पी मल्टीपल का मतलब है अर्निंग्स इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि मेटल के प्राइसेस जोड़ के बढ़ चुके हैं कि आपको पी मल्टीपल कम दिख रहा है। तो ये जस्ट एज अ थॉट प्रोसेस कि आपको बताया कि अभी क्यों मेटल के स्टॉक लो पी मल्टीपल पे नजर आते हैं। जब ये लो पी मल्टीपल पे दिखने लगे, तो जब मैंने आपको कहा कि मैंने कहा सेक्टर रोटेशन, तब हमने कहा कि भाई ये मेटल स्टॉक अब इतने लो पी मल्टीपल पे है कि यहां से जैसे ही ये और मल्टीपल पे जाएंगे, गवर्नमेंट क्या बोलेगी, इंडियन गवर्नमेंट क्या बोलेगी, इंडियन गवर्नमेंट किस पे डिपेंडेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए, सीमेंट, स्टील, एल्यूमिनियम, कॉपर, अगर से इन सब के प्राइसेस 200-300% बढ़ गए, तो क्या गवर्नमेंट इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर पाएगी। नितिन गडकरी जी ने एक उसमें कहा कि सीमेंट प्लेयर्स बी कॉशियस, अगर से आप लोगों ने प्राइसेस का कार्टलाइजेशन नहीं रोका, प्राइस कम नहीं किया, तो हम अल्टरनेट सोर्सेस ढूंढना शुरू करेंगे, राइट। पर क्या ये सेम चीज कोई भी गवर्नमेंट प्लेयर कभी आके हिंदुस्तान लीवर की कंपनी के प्रोडक्ट के लिए बोलता है, टाटा कंज्यूमर के प्रोडक्ट के लिए बोलता है, नेस्ले के लिए बोलता है, नहीं बोलता, क्योंकि ये गवर्नमेंट का इससे कोई लेना देना नहीं। गवर्नमेंट का फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर, गवर्नमेंट का फोकस है कैपिटल एक्सपेंडिचर। अगर से ये कमोडिटीज बढ़ती है तो ये गवर्नमेंट को बहुत बुरी तरह से हिट कर सकती है। इसलिए यहां पर जैसे ही पॉइंट के पास प्राइस बढ़ने लगते हैं, गवर्नमेंट आ जाती है, एक्सपोर्ट ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी, कस्टम्स ड्यूटी, ये टैक्सेशन, रिसेंट एग्जाम्पल विंडफॉल टैक्स ऑन पेट्रोल। क्यों ऐसा होता है कि ONGC जिसकी 8% डिविडेंड यील्ड है, उसका प्राइस जब क्रूड $60 था तब भी वही था, $130 है तब भी वही है, और आज $90 है तब भी वही है। तो आपका पूरा थीसिस ही फेल हो जाएगा कि क्रूड बढ़ रहा है तो किसको खरीदना है, ONGC को। अब आई फील सरप्राइज व्हेन आई एम ऑन टीवी, लॉट ऑफ पीपल से, आज बताइए कौन सा क्रूड स्टॉक खरीदना है, ONGC लेना है कि BPCL शॉर्ट करना है। वो एक आधा घंटे के लिए वर्क करेगा, उसके बाद वो वर्क करना बंद कर देगा, बिकॉज वहां पर गवर्नमेंट ने तय किया हुआ है कि अगर से एक पॉइंट के बाद क्रूड बढ़ेगा तो उन्होंने ONGC को कितना ड्यूटी लगाया, $40 उनका रियलाइजेशन
जो फिक्स है $10-15 वही रहने वाला है, चाहे क्रूड 60 हो जाए कि चाहे क्रूड $200 हो। जब कंपनी का रियलाइजेशन ही नहीं बढ़ेगा तो क्या शेयर प्राइस बढ़ सकता है? तो ये सेंटिमेंटल इफेक्ट है कि क्रूड बढ़ेगा तो ONGC बड़ा पैसा देगा। दैट्स अ वन बिग यू नो कॉन्ट्रा थिंकिंग विच वी हैव। सेकेंड, क्रूड बढ़ा तो सबसे पहले सब शॉर्ट करने आ जाते एशियन पेंट को, राइट? अरे भाई, एशियन पेंट हैज गॉट द अबिलिटी टू पास ऑन द प्राइसेस टू द कस्टमर। अब उसका जो क्रूड का इंपैक्ट है वो भी लिमिटेड है, पूरी तरह से वो 100% कोई क्रूड से नहीं बनाता। तो आपने सिर्फ एक ब्रॉड थुसी समझ गया कि क्रूड लगता है पेंट बनाने के लिए, पेंट जैसे ही क्रूड $5 बढ़ा अगले दिन आके एशियन पेंट को शॉर्ट मार दो। आप शॉर्ट मारते हो, 4 दिन बाद उसको $5 ऊपर कवर करना पड़ता है। सो दिस काइंड ऑफ, इफ दिस इज बीन सो सिंपल तो एवरीवन वुड हैव मेड क्रेजी टन्स ऑफ मनी। इट्स नॉट दैट सिंपल एज व्हाट वी थिंक, बिकॉज वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट द डीएनए ऑफ द कंपनी। नाउ एशियन पेंट हैज गॉट अ डीएनए ऑफ पासिंग ऑन द प्राइजेस टू द कस्टमर। उसने जैसे ही क्रूड का प्राइस बढ़ा, यू नो हाउ मेनी प्राइस हाइक्स एशियन पेंट टुक इन द लास्ट 1 ईयर? एटलीस्ट 5 times. 5 times दे टुक अ प्राइस हाइक टू पास ऑन द प्राइजेस टू द कस्टमर। क्या BPCL कर सकता है? अभी हुआ इतना $70 से $130, कुछ भी नहीं कर पाए। सो कंपनीज के पास, जिसके पास एबिलिटी नहीं है पास ऑन प्राइसेस की, वो किसी भी तरह से रियलाइजेशन नहीं ले सकता। सो सेक्टर रोटेशन में जैसे ही हमने देखा कि मेटल अब उस पीक पे आ गए, पी मल्टीपल लो हो गया है, इसका मतलब यहां से मेटल कहीं ना कहीं पीक आउट हो सकते हैं। एंड देन वी रियलाइज सडनली आयरन, कॉपर, स्टील, एल्यूमिनियम, जिंक, लेड, एवरीथिंग स्टार्टेड करेक्टिंग 15%. एंड दैट वॉज अ टाइम वन आई वॉज लुकिंग इन टू ऑटो स्टॉक की भले ही क्रूड $120 है, पर ऑटो स्टॉक अब इस फॉल में करेक्ट नहीं हो रहे हैं और कमोडिटी करेक्ट होना शुरू हो चुका है, तो ये इनके लिए बेनिफिट है क्योंकि ये सब चीज इनके इनपुट प्राइजेस है। इनका प्राइस करेक्शन होने से ये होगा कि जो ऑपरेटिंग मार्जिन इनकी कम होने के चांस थे बिकॉज ऑफ लो लेट्स से सेल्स विल गेट कंपनसेटेड by low input prices, and that's where the bottom of auto stock created. Then also there are other things which I used. It's not just 1-2 indicators. We try to combine as much as data point so that we get a confirmation that our trend is on the right side. Specialty chemical, as I said, sector rotation, as I said, high corporate governance, which I very clearly mentioned, is who drives the game. So this is very important. Low debt levels, which also we understood that most of these specialty chemical companies which are doing capex at this point of time, it is not driven by debt, it's driven by internal accrual rather versus companies like IVRCL, GMR, Punj Lloyd, who did entire capex basis debt. That's where the big challenge comes. Efficiency ratio, turnaround stories, my one example which I remember is Deepak Nitrite, which I recommended at 270 levels in 2016-17 period, and that time the stock was trading at a 10 PE multiple. Company was having huge debt on the balance sheet. Okay, so obviously when you have to identify turnaround story, you need to take help of long term charts and then try to understand the fundamentals. So company was saying that okay, other specialty chemical players, whether it is Vinati, Aarti, SRF or Navin Fluorine, they are quoting at a 40 PE multiple. Why Deepak Nitrite is quoting at a 10 PE multiple? So the answer was simple. It is quoting at 10 PE multiple because company has huge debt on the balance sheet. So ye balance sheet mein debt ye jayega ya nahi jayega, that's a turnaround play. To ye turnaround play ke liye humne jab padha to ye samjha ki company is entering into phenol acetone in a big way. They are going to create a capacity. Ye capacity unhone jaise hi create ki phenol acetone ki, companies entire capacity utilization of 90% started happening within 6 months. Within 6 months, the entire capacity utilization of phenol acetone started happening, and company ki profitability, jo negative margins mein tha, wo positive margin mein aaya, aur company ne turant debt repayment shuru kiya. From 270 to 500 period, company reduced its debt significantly by 60-70%. And that was a trigger point to say ki ye company ab turnaround story ban gayi. So let's say there is a very smart guy who is in, let's say, touch, who understands this business. He will understand ki phenol acetone ki kya itni demand hai
कि ये हो सकता है, बट बीइंग अ नॉर्मल लेमन इन्वेस्टर वी डोंट नो व्हाट इज फिनॉल एसीटोन, वी डोंट नो हाउ इट विल वर्क. सो लेट्स से वी डोंट पार्टिसिपेट इन दिस रैली फ्रॉम 270 टू 500, बट 270 से 500 के बीच में डेट रिपेमेंट हो रहा है, ये तो आपको भी दिख रहा है. आपको ये दिख रहा है कि 10 का पीई मल्टीपल है, और आपको ये दिख रहा है कि विनती आरती एसआरएफ 40 के पीई मल्टीपल पे कोट कर रहे हैं. डोंट इन्वेस्ट इन 270 लेवल्स, इट्स ओके. इट्स नॉट नेसेसरी कि आप सब स्टॉक को बॉटम पे खरीद सकते हो. जिसकी तो वॉरेन बफे ने क्या कहा है, कोर कॉम्पिटेंस, हर किसी को अपनी कोर कॉम्पिटेंस क्रिएट करना है. मेरी कोर कॉम्पिटेंस कुछ और हो सकती है, आपकी कोर कॉम्पिटेंस कुछ और हो सकती, किसी और की कुछ हो सकती. मैं इनके गेम में जाके नहीं प्ले कर सकता. इफ आई एम अ गुड क्रिकेटर, इट्स नॉट नेसेसरी मैं चेस उतना ही अच्छा खेलूं. तो मुझे ये चीज की गिल्टी नहीं हो सकती कि मैं इंडिया का वन ऑफ द बेस्ट क्रिकेटर हूं, मुझे जाके चेस प्ले करना है. हम हमारे माइंड में दूसरे के कंपैरिजन इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम. कंपैरिजन हम सीए में दूसरे फ्रेंड के साथ अपने आप को कंपेयर करते हैं, इसका फर्स्ट अटेम्प्ट में हो गया, मेरा सेकंड अटेम्प्ट में, कोई फर्क नहीं पड़ता. आप सिर्फ अपने आप से आपको कंपेयर करो. इन द 3 ईयर पीरियड इफ यू कंपेयर एंड इंप्रूव योर सेल्फ, आई एम द लाइव एग्जाम्पल, आई कैन टेल यू कॉन्फिडेंटली, आपको किसी को नहीं देखने की जरूरत है. आप अपने आप से पिछले ट्रैक रिकॉर्ड से इंप्रूव करते जाइए. यू डोंट नीड एनी यू नो टॉपर, सेकंड टॉपर, थर्ड टॉपर टू कंपेयर योरसेल्फ. सो दिस काइंड ऑफ एनालिसिस, तो 500 रुपए पे जब आप दीपक नाइट्रेट देख रहे हो, आपके पास डेटा पॉइंट सारा आ चुका है. एंड इफ यू वुड हैव इन्वेस्टेड, इवन देन स्टॉक वुड हैव, इट हैज गॉन टू 3200 रुपीस. 6 गुना तो आप तब भी बनाते. ठीक है, जो पहला आदमी है वो 10 गुना बनाएगा, पर 6 गुना कोई कम नहीं होता. सो यू आर गेटिंग ऑल दिस ऑन डेटा पॉइंट्स, विच इज लाइक टर्न अराउंड स्टोरीज. बट दीज ऑल थिंग्स शुड गेट वेरीफाइड बाय टेक्निकल एनालिसिस. फॉर मी दैट इज माई कोर स्ट्रेंथ. सो अंडरस्टैंडिंग फंडामेंटल्स टू द बेस्ट ऑफ इट एंड देन यूजिंग टेक्निकल्स हेल्प मी. हाउ? सो लेट्स से 2020, लॉट ऑफ पीपल थॉट कोविड आ गया फार्मा चलेगा. एक बेसिक थीसिस हो गया, कोविड आया फार्मा चलेगा. सब ने जाके फार्मा खरीद लिया. फार्मा 2020 से 2022 हार्डली 4% रिटर्न दिया है, और मार्केट क्या हो गया, मार्केट बढ़ के आपको 50% रिटर्न दे दिया. सो पॉइंट ये है कि कभी कभी जो आपको दिखता है, जो मैंने कहा जरूरी नहीं है कि वो थीसिस वर्क करे. इसके लिए टेक्निकल हेल्प करता है, वो ये बताता है कि हो सकता है फंडामेंटल्स अच्छे हैं. आई बिलीव इन द लॉन्ग टर्म फंडामेंटल ऑफ फार्मा, बिकॉज इंडिया सप्लाइज 50% ऑफ द जेनेरिक यूएस रिक्वायरमेंट. करेक्ट? तो इट्स नॉट लाइक कि इट्स नॉट स्ट्रक्चरली अ वेरी बिग ट्रेंड, इट्स अ बिग ट्रेंड, बट यू डोंट नो व्हाट आर द चैलेंजेस दिस कंपनीज आर फेसिंग एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. तो टेक्निकल आपको ये बताता है कि ये चार्ट नहीं बता रहा है लॉन्ग टर्म का कि फार्मा बड़े ट्रेंड में एंटर हुआ है, एंड दैट्स अ टाइम यू हैव टू टेक अ स्किप कॉल, एंड दैट आई विल शो यू ऑन द चार्ट्स आल्सो. सो दिस वी हैव डिस्कस्ड इन डिटेल. आई एम टेकिंग, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट. डिवाइड योर कंपनीज इनटू दीज 4 सेगमेंट्स, विच इज गुड बिजनेस, गुड साइकिल. दीज आर द बिजनेसेस विच आर गोइंग टू डू फिनोमिनली वेल over a long period of time, whether it is a good cycle, bad cycle, they will continue to do well because of their strong presence, market presence. ये कंपनियों को लेने का ढंग क्या होता है? कोई मुझसे पूछता है आईसीआईसीआई बैंक 800 रुपया पे चल रहा है, अभी लेना चाहिए कि 600 पे लेना चाहिए? मैं कहता हूं आपको 800 पे भी लेना चाहिए और आपको 600 पे भी लेना चाहिए, क्योंकि आपको मालूम नहीं कि 600 आएगा कि नहीं आएगा, बट आपको ये मालूम है कि ये इवेंचुअली, आई डोंट वॉन्ट टू गिव द टारगेट, बट लेट्स से आई एम होपफुल कि नेक्स्ट 3 ईयर इट्स गोइंग टू बी बैंक ड्रिवन. एंड बैंक कौन सा? आईसीआईसीआई बैंक 17% क्रेडिट ग्रोथ कर रहा है, जब बाकी पूरा बैंकिंग सिस्टम 10% पे ग्रो नहीं हो पा रहा, आईसीआईसीआई बैंक 17% पे ग्रो कर रहा है. उसकी नेट इंटरेस्ट मार्जिन कंटिन्यूसली 3.8 से बढ़ के 4.2 पे आ रही है, जब बाकी बैंक्स की निम्स कंटिन्यूसली कम हो रही है और वैल्यूएशन कोई बहुत ज्यादा नहीं है. अगर से 3 चीज मुझे पता है, और मैं कहता हूं इंडिया जो कि बहुत बड़ी मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी बनने की कोशिश कर रहा है, गवर्नमेंट ने क्या कहा है, 13% मैन्युफैक्चरिंग का जीडीपी का 13% आज हम कंट्रीब्यूट करते हैं मैन्युफैक्चरिंग के द्वारा, जिसको हमको इवेंचुअली 30% तक लेके जाना है. कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इज गोइंग टू इंक्रीज फ्रॉम 13 to 30%. वी नीड अ बिग केपेक्स साइकिल. करेक्ट? और बिग केपेक्स साइकिल विदाउट बैंक क्रेडिट ग्रोथ इज इट पॉसिबल? तो बैंक को तो ग्रो होना ही होना है, तो वो बैंक में हो सकता है जो सबसे अच्छा लीडर है वो परफॉर्म करेगा. अब मुझे ये नहीं पता कि मंदी में वो 800 का 700 आएगा कि 600 आएगा. 600 आएगा तो मैं और लूंगा,
नहीं आएगा तो 800 पे लेना छोड़ना नहीं चाहिए. सो व्हेन वी लुक इनटू दिस काइंड ऑफ कंपनीज यू हैव टू फोकस कि ये बाय ऑन करंट मार्केट है, बाय ऑन रैली है और बाय ऑन डिप्स है. अगर से आपको एक चीज पता चल गई जिसको किसी भी भाव पे खरीदो आपको 4 साल बाद पैसा बनना है, वाई शुड वी लीव दोस काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज. पर सबसे पहला थॉट ये होता है कि हम, जैसे मैंने कहा, सबसे पहला फोकस यहां से होना चाहिए. एक्चुअली फोकस यहां से शुरू होता है. बैड बिजनेस इन अ बैड साइकिल. क्यों? क्योंकि इनकी क्वांटिटी मिल जाती है हमको. मेरा टारगेट क्या है? 1 लाख शेयर सुजलॉन का इकट्ठा करना. अब जब ये टारगेट ही गलत हो गया, आपने अच्छी अप्रोच रखी क्योंकि बड़ा नए ऑल टाइम हाई पे, एबीबी नए ऑल टाइम हाई पे, एबीबी इन द लास्ट 3 months itself has given 30% रिटर्न. जब निफ्टी का रिटर्न 10% नहीं है, एबीबी जैसे स्टॉक जो कि पिछले 10 साल से नहीं मूव किया, वो सडनली मूव. क्यों? क्योंकि केपेक्स साइकिल रिकवर हो गई. सो इफ यू अंडरस्टैंड द सेक्टर कि ये रोटेशन क्यों हो रहा है, आप उसके 5-10-15% में घबराओगे ना, लेने में घबराओगे और ना बेचने में. लेने में मतलब 100 की चीज 110 हो गई, अब तो हमको खरीदना ही नहीं, अब तो हम कोई दूसरी चीज खरीदेंगे. उस चक्कर में जो बेस्ट विनर है उसको हम छोड़ देते हैं. और बेचने में क्यों? क्योंकि हमने लिया और 10% बढ़ गया तो अपन सोचते हैं कि एक बार बेच के दोबारा लेंगे, वो कभी मिलेगा नहीं. तो प्रॉब्लम ये होता है कि अच्छी चीज आप महंगा खरीदना नहीं चाहते और ले भी लिए तो थोड़ा महंगे पे बेच देना चाहते हो. एंड दैट्स व्हेयर आई नो लॉट ऑफ पीपल हु बॉट ऑन माय रिकमेंडेशन टाटा एलेक्सी 1000 rupees, बट आई नो देम दे हैव सोल्ड इट एट 2000 rupees, एट 3000, बिकॉज आई हैव बीन टॉकिंग अबाउट द स्टॉक इन ऑल माय यू नो लॉट ऑफ सेमिनार्स. जैसे में वी हैव मेड गुड मनी इन टाटा एलेक्सी, बट हमने 2000 पे बेच दिया, हमने 3000 पे बेच दिया. दैट्स हाउ यू लूज द विनर आउट ऑफ योर हैंड. So that's what I'm saying is good business, bad cycle. We have to understand, we have to be opportunistic. We have to be opportunistic in capital goods theme at this point of time. आप जरूरी नहीं 2008, 10, 12 ये समय नहीं था इनको स्टॉक को खरीदने का, पर आज समय आ चुका है. क्यों? क्योंकि ये थीम गवर्नमेंट का फोकस, PLI स्कीम में गवर्नमेंट बोलती है मैं 5% 8% सेल्स का इंसेंटिव देने को तैयार हूं. ये स्कीम कहां थी 2008 में, 12 में, 14 में, 16 में? ये अब शुरू हुई है. तो जब ये शुरू हुई है तो इसका रिजल्ट आपको आने वाले 10 सालों में दिखने वाला है. एंड दैट्स व्हाई आई से द बिग केपेक्स साइकिल, बिग रिवाइवल इन इंडस्ट्रीज इज गोइंग टू हैपन. बैड बिजनेस इन अ गुड साइकिल, दिस इज वेरी गुड. तो आपको याद होगा एक टाइम था ग्रेफाइट के स्टॉक ने 20x का रिटर्न साल भर में दिया. तो ऐसे देखा जाए तो ये कोई हाई क्वालिटी कंपनीज नहीं है. HEG, ग्रेफाइट, रेन इंडस्ट्रीज ये हाई क्वालिटी कंपनीज नहीं है, बट ये सिक्लिकल कंपनीज है. इनकी जब साइकिल आएगी उस समय पे अगर से आप वो साइकिल को समझ गए तो ये आपको बड़ा पैसा बना के देगी. इनको समझने का तरीका है बाय ऑन बिग ब्रेकआउट, बाय ऑन बिग ब्रेकआउट. ये कोई लोग बोलते हैं वो HEG वो ग्रेफाइट का प्राइस तो हम 100 रुपए देखते थे, अब 400 रुपए पे कैसे खरीदे? 100 रुपए देखते थे, 400 पे कैसे खरीदे? मत खरीदो, 400 का स्टॉक 6000 हो गया. आप समझो कि जब इनकी साइकिल शुरू होगी, ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि उन्होंने लो क्या बनाया, इंपॉर्टेंट ये कि इनकी साइकिल अब शुरू हुई है, ये 400 का 4000 हो सकते हैं. तो इनको हमेशा ब्रेकआउट पे खरीदना है, मेटल्स को हमेशा ब्रेकआउट पे खरीदना है. ये बाय ऑन डिप के कैंडिडेट नहीं है. बाय ऑन डिप का कैंडिडेट है ICICI, बाय ऑन डिप का कैंडिडेट SBI, बाय ऑन डिप का कैंडिडेट एशियन पेंट, ICICI प्रू, लोम्बार्ड. इनको आप कोई भी भाव पे खरीदो, इनमें प्रॉब्लम नहीं. पर अगर से आप सोचो जिस आदमी ने 2004 से 2008 में देखा टाटा स्टील 300 का 1100 हो गया, उसने क्या किया? जैसे ही 1100 का टाटा स्टील 1000 पे आया, उसने बोला बाय ऑन डिप, पहला लॉट ले लिया 10 लाख. फिर स्टॉक आया 900 रुपया, बोले बाय ऑन डिप 10 लाख ले लिया. 700 10 लाख, 600 10 लाख, 300 रुपये पे सोचने लगा ये हो क्या रहा है, बाजार कहीं के कहीं चल रहा है, मेरा स्टॉक टूटते ही जा रहा है और मैं एवरेज भी करते जा रहा हूं. वही आदमी ने 300 रुपए पे पूरा माल फोड़ दिया क्योंकि मार्केट में रिमेन इरेशनल लॉन्गर देन वी मे रिमेन सॉल्वेंट. मार्केट में रिमेन इरेशनल लॉन्गर देन वी मे रिमेन सॉल्वेंट. तो आप बाजार पे अपना जोर नहीं चला सकते. आपको बाजार की साइकोलॉजी को समझना बहुत जरूरी है. तो दिस इज बैड बिजनेस गुड साइकिल. बैड बिजनेस बैड साइकिल, इनको किसी भी कीमत पे कसम खा के निकलिए कि हमको छूना ही नहीं है. जब तक आपके थॉट में ये चीज आएगी नहीं, जब तक आप ये थिंकिंग में है कि मैं क्वांटिटी तो लेना चाहता हूं पर ऐसे स्टॉक के लेना चाहता हूं जो चला नहीं है, जो नहीं चला है उसके पीछे कोई रीजन है,
कोई ना कोई कारण है जिसकी वजह से वो नहीं चला है. हमको जब तक उसकी क्लैरिटी नहीं है तब तक, और हम लोग आज यहाँ पर काफी यंग फ्रेंड्स हैं, तो आई स्पेयर सम टाइम इन गिविंग यू अ क्लियर स्ट्रेटेजी हाउ टू क्रिएट वेल्थ इन द लॉन्ग टर्म. सो दिस शुड बी क्लियरली अवॉइडेड, बैड बिजनेस बैड साइकिल. ओके, सो दिस वी हैव डिस्कस्ड. I'll take a live example and this will give you a clear help. Yeah. So as I mentioned, auto को मैं आपको clear करूँगा technical fundamental. Fundamental इसका under performance पिछले 2017 में मारुति ने अपना all time high बनाया था. 2017 में auto index ने 2017 में अपना all time high बना चुका है. 2017 से 2022 5 साल auto नहीं चला. उस period में Nifty 12,000 से 18,000 हो गया. दूसरी बात, इनपुट प्राइसेस मैंने आपको बताया शॉर्ट टर्म में जैसे ही इनपुट प्राइसेस करेक्ट होने लगे, आयरन, स्टील, एल्यूमिनियम, कॉपर, जिंक, लेड, आपको ये समझ में आया कि इनके इनपुट प्राइसेस ईज होना शुरू हो जाएंगे. तीसरा चीज थी सबसे इंपॉर्टेंट, पैसेंजर व्हीकल की सेल्स. आप सोचो 2016-17-18 से हम क्या चीज से चैलेंज कर रहे हैं, डीमोनेटाइजेशन, BS4 से BS6 का ट्रांजिशन जिसकी वजह से गाड़ियां महंगी हो गई, डिमोनेटाइजेशन ऑब्वियसली कैश किल हो गया, गाड़ियों की सेल्स कम होने वाली है क्योंकि रूरल इकोनॉमी लॉट ऑफ डिपेंडेंस ऑन द कैश इकोनॉमी, राइट. थर्ड, आपको यह नहीं पता कि आपको पेट्रोल लेना है कि डीजल लेना है कि ईवी गाड़ी लेना है, लॉट ऑफ कंफ्यूजन. उसके बाद में आ गया इंश्योरेंस की कॉस्ट बढ़ा दी, इंश्योरेंस की कॉस्ट बढ़ने से गाड़ियों की कॉस्ट 5-10% बढ़ गई. ऑल दिस वॉज नेगेटिव फॉर ऑटो. तो 5 साल ये सारे चैलेंजेस हम देख रहे थे और सडनली कोविड में एक नया एनवायरनमेंट शुरू हुआ. एवरीवन वांट्स टू ओन अ कार, एवरीवन वांट्स टू ओन अ बिगर हाउस, नॉट हाउस, बिगर हाउस. तो ये दो स्ट्रक्चरल बिहेवियरल चेंज कोविड के बाद शुरू हुए, इसलिए आप देख रहे हो जितने रियल एस्टेट स्टॉक है वो चले, वो अलग टाइम की लिमिटेशन है, वरना मैंने बहुत स्पेसिफिकली रियल एस्टेट को कवर किया और काफी स्टॉक्स उसमें रिकमेंड किए जो उसके बेनिफिशियरी, बट विल टेक दिस एग्जांपल. तो ऑटो में ये एक एडवांटेज मिलना शुरू हुआ, आपने देखा XUV 700 लॉन्च हुई, 9,500 यूनिट्स की डिमांड मंथली बेसिस पे आ रही है, प्रोडक्शन है 5,000 यूनिट का. आप मर्सिडीज की शोरूम जाओ, बोला 9 महीने के बाद गाड़ी मिलेगी, BMW 9 महीने के बाद मिलेगी, आपको स्कॉर्पियो चाहिए साल भर भूल जाओ. ऐसी डिमांड 5 सालों के बाद ऐसी डिमांड आना शुरू हुई, तो बिहेवियरली डिमांड पिकअप होना शुरू हो गई. और इसके बाद में मैजिक हुआ यहां से, जिसको हम कहते हैं टेक्निकल एनालिसिस, राइट. सो ये अभी तो अपडेटेड डेटा है क्योंकि मैं यहां पर आ रहा था, तो ऑब्वियसली मेरे को अपडेटेड डेटा क्रिएट करना था. तो ये चार्ट है जिसको हम कहते हैं रिलेटिव स्ट्रेंथ चार्ट, विच इज निफ्टी ऑटो डिवाइडेड बाय निफ्टी इंडेक्स, विच सेज कि निफ्टी का ऑटो इंडेक्स निफ्टी के बिहेवियर से कैसा स्ट्रेंथ दिखा रहा है. तो हमने देखा कि जब मार्केट ने 15,200 की निफ्टी बनाई, तब ये जो निफ्टी ऑटो डिवाइडेड बाय ऑटो का इंडेक्स है वो नया लो नहीं बना रहा है, देख रहे हो इसका लो ऊपर है और कंटिन्यूसली वो बढ़ रहा है और हायर लोज बना रहा है. हायर लोज बनाने का मतलब है कि स्टॉक जैसे नीचे गिर रहा है, बहुत सारे बायर्स आ रहे हैं और बोल रहे हैं हम स्टॉक को गिरने नहीं देना चाहते, हम इसको खरीदना चाहते हैं. दैट वॉज अ टाइम वी रियलाइज दैट आफ्टर सीइंग दिस एंड दिस इज अंडर परफॉर्मेंस. यू सी निफ्टी बढ़ रहा है, ये पीरियड में जब ये ऑटो इंडेक्स गिर रहा था निफ्टी नया ऑल टाइम हाई बना रहा था, बट दिस इंडेक्स इज ऑल अबाउट निफ्टी ऑटो डिवाइडेड बाय निफ्टी, विच सेज कि निफ्टी ऑटो इज कंटिन्यूअसली अंडर परफॉर्मिंग फॉर सो मेनी इयर्स, विच हैज स्टार्टेड टू पिक अप एंड फॉर्मिंग अ गुड बेस एंड इवेंचुअली हियर इट गेव अ ब्रेकआउट एंड दैट वाज अ टाइम आई रिकमेंडेड दिस एंटायर ऑटो बास्केट विच डिलीवर्ड गुड 28% अपसाइड वर्सेस निफ्टी हार्डली 8-10% अपसाइड. सो आपको फंडामेंटल ट्रिगर पता चल गए, आपको टेक्निकल पता चल गया और टेक्निकल में एक और चीज पता चली कि दिस इज निफ्टी ऑटो इंडेक्स, दिस इज अ प्रॉपर निफ्टी ऑटो इंडेक्स चार्ट विच इज सेइंग दैट आफ्टर मेकिंग मार्च लोस इट इज कंटिन्यूअसली मेकिंग अ हायर बॉटम. एंड ये था वो टाइम जहां पर निफ्टी ऑटो डिवाइडेड बाय निफ्टी ने हायर बॉटम बनाया और तभी ऑटो इंडेक्स ने भी वो बॉटम बना के रिकवरी शुरू की. दिस इज कॉल्ड एज डबल बॉटम स्ट्रक्चर इन टेक्निकल. दैट वॉज अ क्लियर पॉइंट कि निफ्टी ऑटो इज गोइंग टू डू एक्सट्रीमली वेल एंड फ्रॉम देयर वी हैव बीन सीइंग दिस मैसिव रैली इन द ऑटो इंडेक्स. या
ओके सो दिस इज एज आई सेड टाटा गैलेक्सी. व्हाट डू मीन बाय सो टेक्निकल में तीन चार इंपॉर्टेंट क्योंकि सब कुछ तो कवर नहीं कर सकते. लेट्स से वन सिंपल डेफिनेशन हायर टॉप हायर बॉटम. व्हाट डू वी मीन बाय हायर टॉप हायर बॉटम यानी कोई चीज 100 से 150 हुई 150 की जब वो करेक्ट हुई तो 100 रुपए पे नहीं गई वो 130 से पलट गई और उसने नया हाई बनाई 170 पे. इसका मीनिंग ये है कि बायर अब इतना एग्रेसिव हो गया है कि वो नीचे में गिरते टाइम ये नहीं बोल रहा कि मैं 100 रुपए तक वेट करूंगा. जैसे ही स्टॉक 150 का 130 हुआ वो बोलता है मैं बायर हूं और उसने बॉटम बना दी और उसके बाद जब वो 150 क्रॉस होता है तो इसका मतलब है कि इस बायर में इतनी ताकत है कि इसने बॉटम तो बनाई साथ में पुराना हाई भी क्रॉस कर दिया. एंड दैट्स व्हाट वी कॉल एज स्मार्ट मनी. दैट्स व्हाट वी कॉल एज बायर की स्ट्रेंथ कितनी स्ट्रांग है. जब हमको ये दिखता है तो हम ये बोलते हैं कि ये ट्रेंड लंबे समय में लॉन्ग टर्म ट्रेंड अच्छा हो रहा है. तो क्या आपको दिखता है टाटा एलेक्सी में वो ट्रेंड बन रहा है? आई हैव कंसीडर्ड दिस फ्रॉम 800 काइंड ऑफ ट्रेजेक्ट्री. एवरी टाइम द स्टॉक इज मेकिंग अ न्यू हाई राइट इट इज करेक्टिंग बट इट इज नॉट रीचिंग द प्रीवियस लो. इट इज करेक्टिंग बट नॉट रीचिंग द प्रीवियस लो. एंड वेन एवर द रैली इज हैपनिंग विद गुड वॉल्यूम्स एंड दैट इज अ इंडिकेशन कि जो मेरे फंडामेंटल थे वो टेक्निकल के साथ मैच हो गए एंड दिस इज अ स्टॉक विच वी शुड बी होल्डिंग फॉर अ लॉन्ग टर्म. तो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ टाटा एलेक्सी. नाउ सिंस वी आर शॉर्ट ऑफ टाइम ओके सो ये एक और एग्जाम्पल है हाउ डू आई कंबाइन एज आई सेड फंडामेंटल टेक्निकल स्मार्ट मनी एंड साइकोलॉजी. सो दिस इज अ वेरी गुड एग्जाम्पल ऑफ दिस एंटायर स्टोरी. सो वी व्हेन दिस पॉलीकैप गॉट लिस्टेड इन द मार्केट इसका पी मल्टीपल 10 का पी मल्टीपल ट्रेड करा था बट जब इसके डेटा पॉइंट को देखे तो पता चला कि ये 12% मार्केट शेयर कंट्रोल करता है वायर्स एंड केबल्स सेगमेंट में. 12% मार्केट शेयर. सेकेंड प्लेयर था KEI जिससे आधे से भी कम मार्केट शेयर ओन करता है. तो सबसे बड़ा लीडर आईपीओ आने के बाद 10 के पी मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है. हम बोल रहे हैं इंडिया इज गोइंग टू ग्रो मैसिवली ऑन द इंफ्रास्ट्रक्चर ऑन द कैपिटल गुड्स ऑन द इंडस्ट्रियल साइड. बिना वायर्स एंड केबल्स के नहीं हो सकता. तो सबसे बड़ा प्लेयर जो कंट्रोल करता है इसको एक और एडवांटेज मिलेगा शिफ्ट फ्रॉम अनऑर्गेनाइज्ड टू ऑर्गेनाइज्ड प्लेयर. छोटे छोटे प्लेयर आउट हो जाएंगे क्योंकि जीएसटी आ गया है तो जो चोरी चकारी थी सब बंद. वो चोरी चकारी बंद हो गई तो किसको बेनिफिट मिलेगा? स्केल के बेनिफिट को. नेचुरल लॉजिक है जिसके पास स्केल की अपॉर्चुनिटी है उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम रहेगा. एक आदमी 4000 यूनिट बनाता है उसकी कॉस्ट कम रहेगी या जो 40000 बनाता है उसकी कॉस्ट कम रहेगी? तो इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल क्या बोलता है? जो जितना ज्यादा प्रोडक्शन करेगा उसकी कॉस्ट ऑफ पर यूनिट कम होगी. तो ये जो डिफरेंस था अनऑर्गेनाइज का वो क्या था? सिर्फ था जीएसटी. सिर्फ था जो आप टैक्स की चोरी करके पैसा बना रहे हो इसलिए आप पैसा बना रहे. जैसे ही वो गया शिफ्ट हो गया अनऑर्गेनाइज से ऑर्गेनाइज प्लेयर का तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट किसको मिलेगा? जो सबसे बड़ा प्लेयर है जिसने कैपेसिटीज क्रिएट करके रखा है. सो एज यू कैन सी पॉलीकैब इज हैविंग गुड यू नो एंड दिस इज अ ऑन अ ऑर्गेनाइज साइड इट कंट्रोल 19% ऑफ द मार्केट शेयर वर्सेस KEI जस्ट 7-8 बट ऑन अनऑर्गेनाइज एंड कंप्लीट पुट टुगेदर इट इज 12% मार्केट शेयर. तो हमने बोला ठीक है सस्ता पीई है ग्रोथ है अच्छी कंपनी है. अब देखना है फंडामेंटल क्लियर हो गया टेक्निकल क्या है. टेक्निकल में हम देख रहे थे कि आईपीओ आने के बाद स्टॉक कंसिस्टेंटली नीचे जा रहा था और इसको कहते हैं फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन. फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन मतलब जब आप पुराने टॉप्स को एक लाइन से कनेक्ट कर देते हो तो वो एक लाइन बताती है जो बताती है सप्लाई लाइन है. जैसे ही स्टॉक इसके पास आएगा स्टॉक में सेलिंग प्रेशर आएगा. जब तक स्टॉक इस सप्लाई लाइन के नीचे है स्टॉक में प्रेशर बना रहेगा. जिस दिन ये सप्लाई लाइन को क्रॉस कर दिया हैवी वॉल्यूम्स के साथ इसका मतलब है ये सप्लाई ये अब्सॉर्ब करना शुरू कर चुका है. दिस इज व्हाट इट डिड. आप देखिए यहां से जब ये गिर रहा था यहां वॉल्यूम नहीं है बट जिस दिन इसने ये ब्रेकआउट दिया फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन के इसका वॉल्यूम 5x हो गया. अगर से 100 शेयर पे काम करता था उस दिन 500 शेयर के वॉल्यूम से इसने ब्रेकआउट दिया. तो हमने बोला कि इसका डाउन ट्रेंड जो था वो रिवर्स होके चेंज इन ट्रेंड शुरू हो चुका है. एंड दिस इज अ टाइम वी शुड गेट इन टू पॉलीकैब एंड दैट्स वेयर आई रिकमेंडेड पॉलीकैब एट 620 रुपीज. हालांकि जब से आईपीओ है तब से ट्रैक कर रहे बट एज आई सेड आई वांट टू यूज माय फंडामेंटल अलोंग विद माय टेक्निकल थिंग. सो आई वेटेड एंड व्हेन दिस अपॉर्चुनिटी केम वी एंटर्ड. देन वेयर इज स्मार्ट मनी.
So this on the left side we see, this is a smart money. You can't see it, but I'll read it. अभी बीएससी एनएससी ने एक डेटा पॉइंट देना शुरू किया है कि कौन कौन एनालिस्ट हमसे मिल रहा है, कौन सी कंपनी हमसे मिल रही है, जरूरी नहीं ले रही है, कौन हमसे मिल रहा है। उसमें हमने देखा उस डिस्क्लोजर में कि इंडिया के जो टॉप रेटेड फंड मैनेजर हैं, पीएमएसएस हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, वो कंटिन्यूअसली पॉलीकैप से मिल रहे हैं। उस समय की लिस्ट है 27 ऐसे बड़े फंड 5-7 दिनों में पॉलीकैप से मिल रहे थे। एंड वी रियलाइज दिस इज अ टाइम वेन स्मार्ट मनी इज मीटिंग। एंड स्मार्ट मनी ऐसा नहीं है, उसने पहले घर पे होमवर्क किया है, घर पे होमवर्क करने के बाद उसको लगा कि ये बिजनेस अच्छा है, अब वो टाइम देना चाहता है कंपनी से मिलके, समझ के कि भाई आपका प्रोजेक्शन कैसा है, आप कैसे ग्रोथ प्लान कर रहे हो। एंड दैट इज वाई द फर्स्ट इंडिकेशन कि स्मार्ट मनी भी स्टॉक के अंदर में एंटर हो रहा है। सो फंडामेंटली गुड, टेक्निकली गुड, गुड स्मार्ट मनी, एंड द स्टॉक बिकेम फ्रॉम 600 टू टूडे मे बी 2600 इन जस्ट आई वुड से 3 ईयर पीरियड। तो मार्केट में अपॉर्चुनिटी फंडामेंटली आती है, हमको उसको समझने की कोशिश करना है यूजिंग दिस टू इंडिकेटर्स। सो या सो दिस इज पॉलीकैप, दैज आई मेंशनड, एज यू नो SRF आई हैव बीन ऑल्सो रिकमेंडिंग फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम नाउ। जस्ट लुक इन टू दिस, वॉट इज अ फाइनेंशियल ईयर 13 एबिटा मार्जिन ऑफ द कंपनी 17.5 राइट। फाइनेंशियल ईयर 15 में आपने टर्न अराउंड देखा, क्योंकि 14 में उसकी मार्जिन घट के 13.5 हुई, फाइनेंशियल ईयर 15 में सडनली मार्जिन 20% हो गई। चेंज इन ट्रेंड फंडामेंटली, अब जाके चार्ट देखना है। जब मैंने चार्ट देखा तो ये 2015-16 की बात है, स्टॉक वॉज कोटिंग एट 1600 रुपीज, और ये आज का 1600 नहीं, आज का 1600 ये जो अभी प्राइस है, इट इज प्री बोनस स्प्लिट, ये सब पोस्ट एडजस्टेड है। लॉजिकली दैट 1600 रुपीज हैज बिकम 25,000 रुपीज इन जस्ट 5 ईयर पीरियड, 7 ईयर पीरियड। और आप ये देखो, ये फंडामेंटल में चेंज, 15 में उसकी मार्जिन जो 20% थी, आज उसकी मार्जिन है 25%। एंड दैट इज हाउ इट इज मेकिंग टन्स ऑफ मनी बाय मेकिंग दिस काइंड ऑफ यू नो, एंड दिस इज हाउ द स्टॉक रैलीड। कैन यू सी हायर टॉप हायर बॉटम, कैन यू सी दिस क्लियरली? Every time the stock made its high, when it corrected, it was a significantly higher bottom than the previous bottom. And this gives you an indication trend change. This is how you ride your winners. Winners कैसे ride करोगे वरना? नहीं तो एक simple logic है, 100 की चीज 200 हो गई, बेच दो, तो आपका winner हमेशा छूट जाने वाला है। विनर को राइड करने का देयर इज अ प्रोसेस, एंड दिस प्रोसेस इज व्हाट वी आर टॉकिंग टुडे। सो नाउ दिस आर ऑल पैटर्न्स। हाउ मच टाइम डू वी हैव? 1:30 ओके। सो 1-2 थिंग्स व्हिच आई वुड लाइक टू शो इज टेक्निकल्स इज अ बिग डिटेल सब्जेक्ट, सो आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन सम लिटिल बिट। दिस इज व्हाट फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन लुक्स लाइक। वन अगेन एग्जाम्पल, जैसे फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन क्रॉस हुआ, हिंडाल्को 180 पे ब्रेकआउट दिया, ये है 2019-20 का टाइम, और 180 का हिंडाल्को आज कितना है? दिस इज हाउ यू मेक मनी, बिकॉज यू नो द ट्रेंड हैज चेंज, एंड देन यू मेक लॉट ऑफ मनी इनटू दी स्टॉक्स। सो आई एम ट्राइंग टू शो यू समथिंग एल्स विच विल हेल्प यू इन टेकिंग दिस, बिकॉज ऑफ शॉर्ट ऑफ टाइम। या सो नाउ दिस इज एज आई सेड कमोडिटीज, it exactly works with how HRC prices are going to move up, steel price. आप कितना भी analysis कर लो कि Tata की steel company बहुत अच्छी है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा जब तक कि ये नहीं move करेगा। जैसे ही steel prices reverse हुए, Tata steel का price reverse हो गया, और जैसे ही वहां top बना, आप देख रहे हो stock is seeing profit booking in the stock. So yeah. So that's what we want to see, that any stock, buyers and sellers, let them fight. We should enter when there is a clear decisive breakout, because that's a confirmation of the trend. And this is how you want to get diagnosed. So hum jaate hain, hum bolte hain ki are bimari mein doctor ke paas gaye, usko humne bataya ki humko zukham ho gaya, to logically we expect ki doctor humse test karaye aur humko bole ki boss tum तकलीफ में हो, तुम्हारे ये ब्लड टेस्ट 3 बार तुमको फीवर आ गया लास्ट 6 महीने में, दिस इज अ टाइम वी हैव टू डू ऑल काइंड ऑफ टेस्ट, एंड उस टेस्ट में कुछ भी नेगेटिव आया तो ही स्टार्ट्स
वर्किंग ऑन इट, तभी हम कैंसर को राइट टाइम पे पकड़ सकते हैं, किसी भी बीमारी को पकड़ सकते हैं। लाइव मार्केट में ये प्रॉब्लम है, लोग चाहते हैं कि हम भी डायग्नोज हो, पर क्या होता है, आप लेते हो, लेट्स से आई एम टेकिंग जस्ट एन एग्जांपल, नथिंग टू से, एडलवाइस का प्राइस 300 रुपया है और अच्छे इन्वेस्टर 60 रुपए पे निकल रहे हैं, तो आप डायग्नोज नहीं हुए प्रॉपरली, क्योंकि अगर से आप टेक्निकल को यूज करते तो मैं कहता हूं द स्टेज इज टू आइडेंटिफाई डिसीज इज व्हेन यू आर एट अ फ्लू और एट मोस्ट आपको फीवर, उसके बाद तो वेंटिलेटर है आईसीयू में जाके तो कोई भी बता सकता है कि चीज खराब है, उसके बाद बचा क्या है, वेंटिलेटर और आईसीयू में जाने के बाद तो सब एजम्पशन दे सकते हैं बचेगा नहीं, मेरे को मैं तो पहले ही बोला था बचेगा नहीं, उसमें कोई साइंस नहीं है। सो लेट्स से दिस एग्जांपल, एडलवाइस गेव इट्स कंफर्मेशन एट 270 लेवल्स व्हेन द स्टॉक ब्रीच्ड मल्टीपल सपोर्ट्स विद वेरी हाई वॉल्यूम एंड दैट वाज अ टाइम टू टेक एन एग्जिट डिसीजन इन एडलवाइस। And I know a lot of fund managers who exited at 50-60 rupees, क्योंकि 270 पे तो मुझे भी लगता था it's going to be next Morgan Stanley. But कुछ challenges company face करती है, हर company के under में आता है, हमको technical का use ही इसलिए लेना है क्योंकि कोई भी company आके नहीं बताने वाली कि मुझे क्या problem है, you will never come to know. Everyone will talk positive, this has happened in companies like this, जहां पर हमने बोला कि ये stock खराब हो गए हैं, पर प्रमोटर टीवी पे आया और बोला कि मेरी कंपनी में सब अच्छा चल रहा है। सबसे पहली बात तो ये हुए माई लुक इन टू द क्वालिटी ऑफ द प्रमोटर, दिखता कुछ है होता कुछ है, राइट, इट्स लुक सो इनोसेंट, बट जरूरी नहीं ऐसा हो। एंड दिस इज व्हाई वी से टेक्निकल एनालिसिस इज ब्रह्मास्त्र आर्ट ऑफ एग्जिटिंग, बिकॉज अर्जुन को एंट्री मालूम थी, एग्जिट नहीं मालूम था, एग्जिट मालूम था, अभिमन्यु को सिर्फ एंट्री मालूम थी, हम वही हैं। अगर से हम स्मॉल कैप, फैंसी, मिड कैप, स्मॉल कैप कर रहे हैं तो हम अगर से एग्जिट नहीं जानते हैं तो जो अभिमन्यु का हुआ वो हमारा स्टॉक मार्केट में होगा, राइट। सो इसके इसको इसको समझने के लिए या तो आप फंडामेंटली इतने स्ट्रांग होना नहीं है तो टेक्निकल को कैसे यूज करना है एग्जिटिंग के लिए, वो आपको हेल्प करेगा। नाउ लुक इन टू दिस, हाउ दिस हेल्प्ड, राइट। Suddenly, when the stock made high 515, on the day when the stock corrected 30-40%, immediately volume moved up 7-8 times. अब 7-8 times तो retail नहीं बेचेगा, 7-8 times बेचने के लिए किसी ना किसी insider information, strong you know company person, उसको ही information पता है, वो इतना माल बेच सकता है, उसने माल बेच दिया, उसके बाद भी हम क्या करते हैं, 620 का वक्रांगी 400 पे मिल रहा है, ले ले क्या, और वो 400 का 450 होगा तो आप पूरी टेक्निकल एनालिस्ट कम्युनिटी को बोल दोगे इनको कुछ नहीं आता, इससे अच्छा तो मुझे पता था, मैंने 400 पे लिया, दो दिन में 450 बन गया, राइट। सबसे बड़ा चीज और प्रॉब्लम है टेक्निकल एनालिस्ट कम्युनिटी की भी, जो ऐसे स्टॉक रिकमेंड करते हैं, तो मैं कहता हूं एक बार जहां ट्रेंड रिवर्स हो गया उस ट्रेंड से आप दूर रहो। अब उसमें हो सकता है बीच बीच में होप ट्रेड्स आएगा, 100 की चीज 70 हुई है तो 70 से 75 होगा, फिर वो वापस 30 रुपए होने वाला है। सो नेवर प्ले दैट 70-75 एंड दैट्स वेयर द चैलेंज कम, वी वांट टू प्ले द शॉर्ट टर्म पुलबैक ऑफ अ बिग डाउन ट्रेंड। तो यही हुआ कि इसमें लोगों ने लेना शुरू किया, आज ये स्टॉक एग्जिस्ट करता है नहीं कर सकता आई डोंट नो, व्हाट इज द प्राइस ऑल्सो आई डोंट नो, बट आई नो वन थिंग, इट गिव यू अ इंडिकेशन एंड दिस हैपेंड नॉट ओनली ऑन दिस स्टॉक, लुक इनटू दिस सेम ट्रेंड, ह्यूज वॉल्यूम, उसके बाद कई बार रिकवरी आई, बीच में स्टॉक से सोचिए कैसे आप क्रैप होते हैं, ये समझने की कोशिश कीजिए, स्टॉक का प्राइस नीचे 200 रुपया आ गया, 200 से 500 कर दिया, आप नहीं चाहते हो भी ट्रैप हो जाओगे, बट अगर से आप स्मार्ट हो तो आप क्या बोलोगे, जिस गली जाना नहीं उसका रास्ता पूछना नहीं। तो जिस दिन पहली बार जोर के किसी ने मार दिया और आप फंडामेंटली कन्विंस नहीं हो, मैं तो स्टॉक को डिलीट मार देता हूं स्क्रीन से, आप स्क्रीन पे लगाओगे तो फंसोगे, तो स्क्रीन से डिलीट करके अच्छे स्टॉक को रखना, इसलिए मैंने आपको गुड बिजनेस गुड साइकिल, गुड बिजनेस बैड साइकिल, और ये आ जाता है बैड बिजनेस इनटू अ बैड साइकिल, टच ही नहीं करना, वो बीच में कई बार डबल होंगे ट्रिपल होंगे, मुझे नहीं पता कितनी बार सुजलॉन लास्ट 5 साल में डबल हुआ है नीचे से ऊपर, बट इवेंचुअली वेल्थ इरोड हुई है। सो उसमें अगर से ध्यान है तो वी विल गेट स्टक इनटू दीज नेम्स, सेम राइट, या अब
ये तो हो गई अच्छी खराब क्वालिटी की कंपनीज थी, चलता है, बट कैसे हम अच्छी कंपनीज में भी समझ सकते हैं कि ट्रेंड रिवर्स हुआ और हमको बाहर होना है। मे बी नॉट दिस इज नॉट अ परफेक्ट एग्जाम्पल, बट लेट से इवन दिस इज अवेलेबल एट 0.9 टाइम प्राइस टू बुक, एनबीएफसी कंपनी, ह्यूज हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, ह्यूज एयूएम, एवरीथिंग। बट एक बार आपका ब्रेकडाउन शुरू हो गया, उसके बाद में स्टॉक कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड में रहता है। आप कितना भी उसकी बॉटम फिशिंग करो, आप कहीं ना कहीं फंसोगे। दिस इज द केस विद DHFL, दिस इज द केस विद यस बैंक, इवन मारुति फॉर एग्जाम्पल। टूडे लेट्स से आई एम वेरी बुलिश ऑन मारुति। एट वन पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन आई सेड दिस एग्जाम्पल यूज टू बी देयर, मैंने जानबूझ के डिलीट किया क्योंकि अब हम पॉजिटिव है तो उसको क्यों दिखाना, बट आई गिव यू द हिस्ट्री। 9900 से जब स्टॉक ने 8500 तोड़ा, आई सेड मारुति की स्टोरी चेंज हो रही है। Technically, it is going into a bad shape. And think of it, Maruti जैसा stock 8500 से 4500 हो गया, 8500 से 4500 हो गया जब market तेजी में था, और एक बहुत prominent बड़े investor ने जो बोलता है मैं Maruti 10 साल रखूंगा, कुछ 6000 पे पूरा बेच दिया। I'll not take name. These are people who were so positive on the stock, but when they change, तो ultimately मेरा कहना है कि भाई यही मैंने आपको example दिया कि आप एग्जिट फ्लू की स्टेज पे होना चाहते हो, फीवर की स्टेज पे होना चाहते हो, या वेंटिलेटर की स्टेज पे होना चाहते हो, आईसीयू की स्टेज में होना चाहते हो। तो वो भी एग्जिट करने वाले मुझे पता है इवेंचुअली करेंगे, बट वो करेंगे आईसीयू पहुंचने तक, और ये हमको हेल्प करता है फीवर की स्टेज पे। 10-20% यहां भी नुकसान होगा, बट 20% लॉस इज मैनेजेबल, 80% देयर इज नो रिकवरी। या वॉरेन बफे ने एक बुक में इंटेलिजेंट इन्वेस्टर में बताया, उन्होंने मतलब बेंजामिन ग्राहम ने, 500 रुपए के स्टॉक 50 रुपया होता है, 90% इरोजन, राइट? पर वो 50 को 500 होने के लिए 6000% की राइज चाहिए। सो इट्स नॉट पॉसिबल। सो दीज आर सर्टन थिंग्स विच वी नीड टू कीप इन माइंड इन द फॉलिंग नाइफ। दिस इज वॉट वी कॉल स्टॉकहोम सिंड्रोम। दिस इज इफ यू लर्न दिस एस्पेक्ट ऑल्सो, द पर्पज ऑफ दिस सेमिनार गेट्स ओवर। दिस इज वन एग्जाम्पल विच सेज इज वेन किडनैप्ड फॉल्स इन लव विद किडनैपर। Holding to dicey stocks where promoter ethics is hazy is exactly the same thing. Averaging it when it crashes is one step ahead, actually marrying the kidnapper. This is what we do. 100 rupay ka stock 80 hua average, 80 ka 70 average, 60 average, 50 average. Shaadi kar liya, bachoge kahan se? Aapne us stock ko apne allocation ka sabse bada hissa bana diya. Now market is not going to reward you. So galti sabse hogi, and that's what there's a big thing which we can discuss. Like Peter Lynch said, aapke 10 mein se 6 stock bhi sahi chale gaye, you are a terrific investor. Main kehta hu aap 5 stock bhi sahi kar lo, 5 galat ho jaye to bhi you will make amazing wealth in this market. This is a market jahan 50% mistake karne ke baad bhi aap paas, main to CA mein bhi nahi ho pa raha tha. 50% mistake kar lo to mujhe lagta tha paper ka haath se. पर ये ऐसा मार्केट है जहां पर आप सिर्फ 50% सक्सेसफुल हो गए तो यू विल क्रिएट अमेजिंग वेल्थ। आई एम नॉट सेइंग जस्ट वेल्थ, अमेजिंग वेल्थ। जस्ट टू गिव यू डेटा पॉइंट, वॉरेन बफे ने अपनी पूरी लाइफ में इन्वेस्टिंग के कितने स्टॉक खरीदा आपको पता है? टोटल 500 स्टॉक। हमको सिर्फ पता क्यों है 10-20 का? क्योंकि वो 10 स्टॉक है जिसने उसकी वेल्थ क्रिएट की है। ओनली 10 स्टॉक्स आउट ऑफ 500, दिस इज डेटा पॉइंट, यू कैन गो एंड चेक दिस। Out of 500 stocks, it's just 10 stocks which created wealth for Warren Buffett. Think of it. Agar se wo 10 stocks uske portfolio mein nahi hote, he would have been a poor investor. And you know what is his age today? 90. And what is his wealth as of now? Any idea? $84.5 billion. Okay. You know 84.5 billion mein se $81.5 billion kab aaya? After he crossed 65 years of age. So wealth की actual compounding बहुत लेट शुरू होती है, और वो पेशेंस अगर से हमारे मैंने जो पंकज जी ने कहा, आप स्किल इज सेकेंडरी इन दिस मार्केट, पेशेंस इज प्राइमरी, लॉन्जिटिविटी इज प्राइमरी। लॉन्जिटिविटी नहीं है। वॉरेन बफे के रिटर्न्स आर जस्ट 22% कैदर। एक बहुत अच्छा वहां पे हेज फंड मैनेजर है जिसके रिटर्न थे 66% कैदर, पर उसकी वेल्थ क्या है पता है? 99.5% lesser than Warren Buffett's wealth. क्यों? क्योंकि उसको जो ट्रिक समझ में आई कि पैसा 66% से कैगर ग्रो रहा है, वो ट्रिक समझने में उसको 50 साल लगे। 50 से 65 तक उसने वो किया, 65 में ही टाइड। तो डिस्पाइट बींग अ फिनोमिनली गुड इन्वेस्टर,
His name even I forget. We remember the name of Warren Buffett because he created 22% CAGR, which is not significantly higher versus this guy who created 66% CAGR, but it was the longevity. जिस पे सबसे कम ज्यादा कम डिस्कशन होता है, स्टॉक सिलेक्शन पे डिस्कस होता है. स्टॉक सिलेक्शन इज सेकेंडरी, लॉन्जिटिविटी इन मार्केट इज इंपॉर्टेंट. आई विल गिव यू एन एग्जांपल ऑफ इसाक न्यूटन. एवरीवन हैज हर्ड, ग्रेट साइंटिस्ट. ही बॉट अ स्टॉक कॉल्ड साउथ सी. साउथ सी का उन्होंने स्टॉक खरीदा, लेट्स से $100 में खरीदा. $100 का $400 हो गया, उन्होंने बेच दिया. बोला ये बहुत ही, बोला उसने स्टेटमेंट दिया, आई कैन रीड द मूवमेंट ऑफ हेवनली बॉडीज बट कैनॉट अंडरस्टैंड द वोलेटिलिटी ऑफ द स्टॉक मार्केट. राइट, सबसे बड़ा साइंटिस्ट, इंटेलिजेंट आदमी. राइट, 100 रुपए की चीज 400 रुपए पे बेची, बोला अब कभी नहीं खरीदूंगा. 400 का साउथ सी हो गया 800, और उनको पेशेंस चला गया. उन्होंने साउथ सी 800 पे इस बार पिछली बार से 3 गुना ज्यादा खरीदा, और 800 का साउथ सी हो गया $10. बींग अ इंटेलिजेंट गाय ऑल्सो, बिकॉज ही मिस दिस स्किल सेट ऑफ पेशेंस, यू नो, of you know longevity, he missed the entire, he must be very intelligent, but ye jo game hai, it is not about intelligence, it is about longevity, it is about patience, it is about qualitative aspect. aap jitna lamba game mein bane rahenge utna bada paisa banayenge. to hum jo hota hai market kya, mujhe matlab samajh nahi aata market kya lagta hai, kuch bhi lage aap to lijiye, kyunki economy 8% se grow rahi hai. हम सबसे फास्टेस्ट इकोनॉमी में इंडिया कहां पहुंच जाएगा इस सोच के बाहर है. ठीक है, आप लीवरेज हो तो थोड़ा बहुत मार्केट के बारे में सोचो. आपको कैश में लेना है, मार्केट का व्यू पूछते हो, पहले ले लो फिर पूछो और डालना है कहां तक जाएगा, तो समझ आता है. अरे लेनी आपने पूरी 9000 से मंदी 7500 से निफ्टी 22000 होने को, 18000 होने को आ गई, और हमने मिस कर दिया कोविड के चक्कर में. अगर से कोविड में सब कुछ खत्म होने वाला रहता तो हमारे बिजनेसेस भी खत्म हो जाते. तो सबसे बड़ा वेल्थ क्रिएटर स्टॉक मार्केट है, और जो आने वाले समय में भी रहेगा. आप इररिस्पेक्टिव ऑफ द टाइमिंग, जस्ट बाय गुड क्वालिटी नेम्स. एंड फॉर ऑल माय यंगस्टर्स, आई हैव सर्टेन टिप्स व्हिच आई वांट टू शेयर विद यू. आई हैव वन पेजर, आई विल शो दैट, बट बिफोर दैट, या जस्ट 5 मिनट. ओके ओके, सो दिस इज बिफोर वी go into this. Yeah, this is very important. How to play this? Go here. क्रिप्टोस, ऑप्शन राइटिंग, स्मॉल कैप, फैंसी, रॉन्ग एडवाइजर्स, अग्री. वो पहले दो गए, हर्ड मेंटालिटी है, अपन भी कर लो, वो आपके एडवाइजर है. ऐसे एडवाइजर पे आप बेसिस होके डिसीजन लोगे तो बाजार जो रिटर्न देगा, आप बच गए जब तक के कोई प्रॉब्लम नहीं है. ये प्रॉब्लम कब शुरू होता है, रिस्क की प्रॉब्लम ही है कि रिस्क तब तक नहीं समझ में होती जब तक कि वो हो ना जाए. इंश्योरेंस की वैल्यू ही आदमी के जाने के बाद होती है, पहले हो जाती तो खर्चा ही दिखता है. करेक्ट, ये वही है, हम वो ऐसी रिस्क ले रहे हैं. आपको तो मैं अपने यंगस्टर्स को ज्यादा टाइम ना लेते, कुछ बेसिक टिप्स हैं. सबसे पहले क्वांटिटी बेस्ड क्वालिटी स्टॉक का गोल बनाइए. क्वांटिटी बेस्ड क्वालिटी स्टॉक आइडेंटिफाई कीजिए, 10-15 अच्छे नाम सुनिए, अच्छे लोगों को, रेगुलर वालों को नहीं, अच्छे, हमको छोड़ दो, अच्छे वालों को, और अच्छे कि क्या है क्वालिटी, और उस पर टारगेट बनाइए कि लेट्स से ये एक्स स्टॉक है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसके मेरे पास 3000 शेयर होना चाहिए. गोल की क्लैरिटी है. अगर सब गोल पोस्ट को रोज चेंज करोगे तो कहीं पहुंच पाओगे क्या? कहीं नहीं. आप गोल बनाना पड़ेगा. गोल क्या है? मैं 3000 शेयर इस स्टॉक का खरीदना चाहता हूं, ये लॉन्ग टर्म में इंडिया की ग्रोथ स्टोरी में पार्टिसिपेट करेगा. तो अब आपको 100 रुपया से जो 80 हुआ है वो अच्छा लगेगा कि बुरा लगेगा? क्यों? क्योंकि आपके पास गोल है कि मेरे को 3000 शेयर खरीदना, मेरे तो 500 ही आया अभी के,
मैं तो चाहता हूँ 700 हो जाए, 600 हो जाए, 500 हो जाए। जब आप प्रॉपर्टी का प्लॉट लेते हैं तो आपकी एक्सपेक्टेशन ये है कि मैंने 100 रुपए स्क्वायर फीट पे प्लॉट खरीदा हूं 5000, पीछे वाला दे नहीं रहा, मैं उसको जमा रहा हूं 80 रुपए पे दे दे। उस पर आपका गोल क्या है कि वो 80 में आपको मिल जाए, बट यहां आपका गोल क्या है, मैंने लिया तो स्टॉक का प्राइस नीचे नहीं जाना चाहिए। वहीं आपने पूरी वेल्थ क्रिएशन जर्नी को क्वेश्चन मार्क कर दिया। तो पहला है गोल बेस्ड क्वांटिटी बेस्ड क्वालिटी स्टॉक। सेकंड, क्वालिटी का मतलब यह नहीं है कि 10 लाख सुजलॉन खड़ा करना है, 10 लाख यस बैंक खड़ा करना है, क्योंकि अभी तो इतने में मिल रहा है, 5 रुपए भी बढ़ गया तो पैसा। दिस इज इनकम, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन वेल्थ एंड इनकम। ये इनकम आती जाती रहेगी, होता है ना हम लोग को बिजनेस में, कभी अच्छा पैसा बनता है, खराब बनता है, तो इनकम पे फोकस ना करके वेल्थ पे कीजिए। और उसका तरीका यह है कि जब आप जिम जाते हो, पहले दिन से आप 50 किलो का वेट उठाते हो क्या, हैवी लिफ्टिंग करते हो, नहीं करते हो। तो जब आप स्टॉक मार्केट में आ रहे हो, सबसे पहले फोकस करो NSE 200 पे। इज इट क्लियर? NSE 200 के बाहर जाना ही नहीं है नए इन्वेस्टर को। जिसने साल दो साल का पीरियड नहीं निकाला, मैं जाऊं जिम में बोलूं नहीं आज से मैं 50 किलो, मुझे भी अपना वेट कम करना है, मेरे से पता है मेरे से 5 किलो भी नहीं उठना है ढंग से, तो मैं पहले दिन 50 उठा लूंगा तो मैं दोबारा जाऊंगा ही नहीं जिम। आप भी पहला एक्सपीरियंस आपका स्मॉल कैप कचरा स्टॉक का हो गया तो आपको मार्केट हमेशा खराब नजर आएगा। इसके लिए आपको फोकस करना है NSE 200 में। एसेट एलोकेशन बहुत सिंपल है, अपनी 100 माइनस अपनी एज। तो हमारी एज क्या है, लेट्स से हमारी एज है 25 इयर्स, तो 100 माइनस 25 75, 75% एलोकेशन शुड गो इनटू इक्विटी। इफ योर एज इज 60, 100 माइनस 60, 40% एलोकेशन शुड गो टू इक्विटी, रेस्ट यू शुड गो टू डेट। सो एसेट एलोकेशन, ये एज पैसा बनाने की है, ये एज आपका टाइम है जब आप सेविंग, तो हम बोलते हैं इनकम माइनस एक्सपेंस इज इक्वल टू सेविंग। तो यहां से हमको अपना मंत्रा बदलना है, इनकम माइनस सेविंग्स इज इक्वल टू एक्सपेंस। तो सेविंग को फिक्स कीजिए, उसके बेसिस पे खर्चा कीजिए। ये टाइम में आपने जितना इक्विटी एलोकेशन बनाएंगे, आज से 10 साल 12 साल 15 साल बाद उसके रियल इफेक्ट आपको आना शुरू हो जाएंगे। सो दिस आर माय सम ऑफ द रिमार्क्स व्हिच आई वांटेड टू गिव एंड डन विद द प्रेजेंटेशन, ऑल्दो मेनी थिंग्स, बट या सो या थैंक यू वेरी मच। It's my immense pleasure to present a vote of thanks to our prolific learned speaker. Sir, thank you so much for your gracing the occasion, for your finding. Sir, I am very much confident, sir, after your insight today, our member get more clarity, more knowledge of market and create more wealth. I am also thankful to Nikhilesh, sir, for his contribution for fraternity. Friends, let's have a break till 2:30. Sharp 2:30 we will start next session. Thank you.